Assalamu alaikum everyone. This is Faisal Nadeem from AMP, Association of Muslim Professionals. Before starting the session, I would invite Manzar Hussain sir for Kiran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم القارية والقارية ما القارية وما أدراك ما القارية يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالإهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فمن أدراك ما هي نار حامية صدق الله العظيم. Today we are here for AMP free employability training program. And before moving forward, I would give a brief introduction about AMP. AMP India Foundation is a non-for-profit organization registered under Section 8 of the Companies Act 2013, Government of India, for providing voluntary social services to meet the needs of underprivileged individuals, that is, upliftment of the underserved and needy through education and vocational training, employment support, medical relief, economic empowerment, student mentorship and guidance. The above services are provided to needy individuals irrespective of caste, creed and religion. Employment assistance. Keeping in mind of AMP core objective of supporting the underprivileged, promoting education and creating economic empowerment, AMP had launched a special project named Employment Assistance Cell, and today it is one of the core projects of AMP. Our major EAC activities include job fairs, job drives, employability training programs in colleges, skill training company tie-ups, candidate mobilization, skill development courses. Job fairs. Job fair is one of the flagship projects of AMP, and we have successfully organized 43 plus job fairs till date. Every job fair has a participation of minimum 50 companies and 2,000 plus candidates. AMP has organized job fairs in the past in collaboration with Thane Police, Aurangabad Police, West Bengal Minority Finance Development Corporation, Andhra Pradesh State Minorities Finance Corporation, and other reputed NGOs. Job drives. Job drives are similar to job fairs, but organized on a much smaller scale compared to job fairs. In a job drive, we typically invite only up to 2 to 3 corporates who have specific openings and advertise their openings profiles in order to attract suitable candidates. Employability training program. ETP is developed by the AMP to assist job seekers find the right job at the right place at the right time. We team up with the colleges in different cities and conduct ETP programs online as well as offline. Our training programs will cover the following. Some of these topics are personality development, effective CV writing, interview techniques, job searching strategies. It aims to create awareness and groom young graduates who are aspiring to be professionals. Skill training company tie-ups. AMP has partnered with reputed skill training companies like Tata Trust, Whirlpool, Tech Mahindra Foundation, etc. We have also arranged skill training melas in Mumbai by inviting around 20 skill training companies to hire and train unskilled candidates who could not pursue their higher studies after 10th and 12th standard. Candidate mobilization. AMP has mobilized candidates for various skills development courses like home appliance technician, AC technician, mobile repairing technician, and solar engineering under Skill India missions in centers all across India. Our achievements. Employment assistance sales. 43 plus job fairs out of this 9 online job fairs, 275 plus job drives out of this 20 online job drives, 220 plus employability training programs out of this 37 online ETPs, 100 plus mock interviews in colleges, 25,000 plus candidates placed in jobs. Career Fest. Organized 6 Career Fest benefited around 150,000 plus students till now. Our new initiative, empowersjobs.com. Connecting right talent with the right opportunity. Empowersjob.com was launched on 6 December 2020.
It is a unique job portal with comprehensive offerings introduced by AMP India Foundation for job seekers, especially those hit by the COVID pandemic. Thank you, everyone. Now I would like to invite the trainer for today, Mr. Rahil Khan. Faisal bhai, the voice is very low. Aapki awaaz badi slow aa rahi hai, pata nahi kyun. Am I audible now? सबका कुछ लोगों का कंप्लेन आया मेरे पास अभी. ट्रेनर फॉर टुडे इज मिस्टर राहिल खान, अ पोस्ट ग्रेजुएट इन फार्माकोलॉजी, हैविंग ओवर 13 इयर्स ऑफ एक्सपीरियंस इन लीडिंग नेशनल एंड इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज एज एन एकेडमिशियन. ही गेन्ड एडिशनल एक्सपीरियंस थ्रू वर्किंग इन इंडिया एज वेल एज इंटरनेशनल मल्टीनेशनल्स एट डिफरेंट पोजीशंस सच एज मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव, बिजनेस डेवलपमेंट मैनेजर, फार्मासिस्ट एंड इवन सर्व एज अ रीजनल ट्रेनिंग मैनेजर इन अ हेल्थ केयर कंपनी. Rahil Khan is now an academic head of Jamia College of Pharmacy and a managing editor of Indian Journal of Science and Pharma Innovations. Now, I would like to invite Rahil Khan to please take over the session. Thank you, everyone. Thank you very much, Mr. Faisal, for inviting me for this wonderful event. And today's session, as we all know, is about the best practices which you can share with you, that how you can actually go and grab a job, right? So before starting the session, I will just share my screen. This particular session will be about how you are going to increase your employability in terms of getting a job. There are two words. One is entrepreneur, another one is employability. Entrepreneurs are people who actually opt for doing their own ventures. Or wo apna, sir, should I go only in English or should I continue in English, like Hindi plus English? Bachche agar answer de to mujhe Faisal bhai please bata de. I think go for a mix one. Mix na? Okay, theek. Bilkul. So employability actually jo hota hai, it is more about ke aap aaj ki date mein क्या जॉब करने के लिए एबल हो या नहीं हो. ओके, बिकॉज प्रीवियसली द बेंचमार्क वाज समथिंग एल्स. प्रीवियसली ऐसा होता था कि एम्प्लॉयबिलिटी होने के लिए लोगों का क्वालिफाइड होना मतलब सफिशियंट था. आज से हम अगर 20 साल 30 साल बैक में जाए, रिवर्स में जाए, अ कपल ऑफ डिकेड्स बैक जाए, तो उसमें जो क्वालिफिकेशन होता था वो बहुत बड़ा रोल प्ले करता था. मतलब कोई ग्रेजुएट है या पोस्ट ग्रेजुएट है तो उसको कोई भी पोजीशन के लिए बहुत आसानी से जॉब मिल जाती थी. बट राइट नाउ मोस्ट ऑफ पीपल आर ग्रेजुएट्स और पोस्ट ग्रेजुएट्स. सो एक ही पोजीशन के लिए सेम क्वालिफिकेशन के कई लोग कॉम्पीट करते हैं एंड बिकॉज ऑफ दिस देयर आर सर्टेन चांसेस के रिक्रूटर कुछ एडिशनल चीजें देखना चाहते हैं. जो इंटरव्यूअर होते हैं, जो रिक्रूटर्स होते हैं, जो कंपनी होती है, दे वॉन्ट टू सी सम एक्स्ट्रा थिंग्स. एंड वॉट एक्स्ट्रा थिंग्स दे वॉन्ट, that we are going to discover in this today's session. So this is the title of our session, how to increase employability and how to impress your recruiter and land your dream job. What we are going to learn today, so today we are going to learn various techniques of resume writing, first thing, and also interview techniques, that how you are going to make a beautiful CV, resume, और आप अपना रेज्यूम बनाने के बाद में किस तरह से इंटरव्यू फेस कर सकते हो और इंटरव्यू को मतलब जॉब हासिल कर सकते हो. दिस इज द थिंग. दिस इज अबाउट माय सेल्फ ऑलरेडी गिवन ब्रीफ इंट्रोडक्शन ऑफ माय सेल्फ बाय मिस्टर फैसल, बट ही हैज अ लिटिल बिट थिंग दैट सिंस 10 इयर्स नाउ आई एम एक्चुअली हेल्पिंग द जॉब सीकर्स टू पॉलिश देयर रेज्यूम्स एज वेल एज एक्सप्लेनिंग देम हाउ टू इंक्रीज द एम्प्लॉयबिलिटी. नाउ How to write an awesome resume. Understand कि जो रेज्यूम आपका होता है, it basically plays a kind of bridge between you and your dream job. रेज्यूम आपको जॉब नहीं दिलाता है. First thing, रेज्यूम आपको जॉब नहीं दिलाता है. But रेज्यूम आपको इंटरव्यू के, आपको जो जॉब दिलाने वाली चीज है वो है इंटरव्यू. आज आप जितना अच्छा इंटरव्यू फेस करोगे उतने अच्छे से आपको जो है तो जॉब मिल सकती है. बट जो रेज्यूम होता है ये आपको इंटरव्यू तक ले जाने के लिए एक जरिया है, एक डॉक्यूमेंट है. दिस इज द डॉक्यूमेंट विच ही कैन एक्चुअली प्लेस यू इन द लाइन ऑफ इंटरव्यू.
सो हमारा रेज्यूम जो है वो बहुत ही एक्सेलेंट होना चाहिए, इम्प्रेसिव होना चाहिए, टू द पॉइंट होना चाहिए और टू द पॉइंट ऑफ रिक्रूटर होना चाहिए। ये सारी चीजें हम आज देखने की कोशिश करेंगे। देयर इज अ बिट डिफरेंस बिटवीन सीवी एंड रेज्यूम। बहुत सारे लोग जो है तो सीवी और रेज्यूम को एक ही सेंस में लेते हैं। सीवी होता है करिकुलम विटाए और ये जो सीवी होता है ये एक्चुअली एक लेंथी डॉक्यूमेंट होता है, थोड़ा सा लेंथी डॉक्यूमेंट इन द सेंस 4 पेजेस से लेकर तो इट कुड बी नियर अबाउट यू नो 40 पेजेस। डिपेंड्स के किसका सीवी तैयार हो रहा है। लाइक अ पर्सन हुज यू नो हैविंग नियरली 25-30 years ऑफ एक्सपीरियंस, उनका रेज्यूम उनका सीवी जो है तो कुछ अलग स्टाइल से बनेगा। उसमें बहुत सारे क्रेडेंशियल्स आएंगे, उनके जो है तो एक्सपीरियंस आएंगे, उन्होंने क्या की स्किल्स हर जॉब में गेन की है वो आएगी। उसके अलावा पीपल हु आर लाइक इन एकेडमिक्स, प्रोफेसर है तो उनके पैटेंट्स होंगे, उनके जो है तो रिसर्च पब्लिकेशन होंगे, उनकी जो है तो कॉन्फ्रेंसेज होंगी, बहुत सारी चीजें होंगी। सो वहां पे सीवी बनता है। बट फॉर पीपल आई गेस मोस्ट पीपल आर हियर आर फ्रेश ग्रेजुएट्स, सो एम आई राइट फैसल भाई? जी जी जी। तो ज्यादातर जो स्टूडेंट्स यहाँ पे मौजूद हैं, जो लोग यहाँ पर हैं हमारे साथ जुड़े हैं, वो सबके सब फ्रेशर्स हैं और उन सभी के लिए जो डॉक्यूमेंट तैयार होगा दैट वुड बी आर रिज्यूमे। रिज्यूमे इज बेसिकली कम्स फ्रॉम अ फ्रेंच लैंग्वेज वर्ड, दिस इज अ फ्रेंच लैंग्वेज वर्ड एंड इट इज अ वेरी कंसाइज डॉक्यूमेंट। कंसाइज इन द सेंस इट कुड हैव फ्रॉम 1 पेज टू 2 पेज, मतलब अ कपल ऑफ पेज, एक पेज या ज्यादा से ज्यादा 2 पेज का बनता है ये डॉक्यूमेंट रेज्यूमे। इसके अंदर जो आपकी मेन जो एम्फेसिस होती है वो आपकी एजुकेशन, वर्क एक्सपीरियंस अगर है, अगर नहीं है तो हम बात करेंगे क्या चीज आप उसमें डाल सकते हो, आपके थोड़े बहुत क्रेडेंशियल्स और आपके अकॉम्प्लिशमेंट्स जो भी आपने अपनी एजुकेशनल लाइफ में हासिल की। सो ये बनता है आपका रेज्यूम। ओके, नाउ रेज्यूम में बहुत सारी चीजें डालने की जरूरत नहीं होती है। द प्रिपरेशन इज द की, ऑलवेज अंडरस्टैंड कि हर चीज का कोई काम को करने से पहले प्लानिंग करना और उसके लिए प्रिपेयर करना बहुत जरूरी है। रेज्यूम लिखने के लिए आपको कुछ प्लानिंग करना बहुत जरूरी है और वो क्या है। नंबर वन थिंग, नो योर सेल्फ, बहुत मेन पॉइंट है ये कि यू शुड नो योर सेल्फ, नो योर स्ट्रेंथ एंड योर वीकनेस। ओके, बोथ द टू थिंग्स। अब ऑन दी बोथ द टू थिंग्स के आपका स्ट्रेंथ आपको पता है, आपकी वीकनेस आपको पता है, अपनी वीकनेस को कवर करिए, ओके, या उससे ओवरकम करने की कोशिश कीजिए। आपकी जो स्ट्रेंथ है उस स्ट्रेंथ को आपको जाहिर करना है रिज्यूम में, आपको जो है तो वो शो करना है। एंड हाउ यू कैन बेनिफिट द ऑर्गेनाइजेशन, जो आपकी स्ट्रेंथ है उससे आप किस तरह से अपने ऑर्गेनाइजेशन को बेनिफिट करने वाले हो, दिस इज द मोस्ट क्रूशियल पार्ट। बिफोर राइटिंग अ रिज्यूम जस्ट सिट फॉर अ क्वाइट सम टाइम एंड थिंक कि आपकी स्ट्रेंथ क्या क्या है। आपकी क्वालिफिकेशन आपकी स्ट्रेंथ है, आप बहुत अच्छे लिख सकते हो, आप बहुत अच्छा पढ़ सकते हो, आप बहुत अच्छी आपकी वर्बल कम्युनिकेशन है, आपके पास में कोई टेक्निकल नॉलेज है, आपके पास में कोई टेक्निकल एक्सपर्टाइज है, ये जो सारी चीजें हैं ये आपकी स्ट्रेंथ होती है। ओके, ये स्ट्रेंथ को आपको रेज्यूम में डालना है। एंड नो द जॉब डिटेल्स, दैट इज आपको कंपनी को जानना है। KRA इज कॉल्ड एज की रिजल्ट एरिया, इट इज अ कॉर्पोरेट वर्ड। की रिजल्ट एरिया होता है कि हर जॉब में आपको जो जो चीजें परफॉर्म करनी होती है ये आपके कॉर्पोरेट बॉसेस आपको बता देते हैं, वो KRA होता है कि आपको ये काम करने होंगे। की रिजल्ट एरिया होगा, यहाँ पे आपको ये रिजल्ट आने होंगे। लाइक सेल्स में होता है तो आपको सेल्स लाने हैं इतने, ठीक है। HR में है तो आपको इस तरह से रिक्रूटमेंट करने हैं, अगर आप जो है तो प्रोडक्शन के लिए जा रहे हो तो आपको इतनी बैचेस ऑफ प्रोडक्शन जो है तो हैंडल करनी है पर मंथ। तो ये सारी चीजें जो होती है ये KRA होता है, की रिजल्ट एरिया। तो इसको पता करना आपको बहुत जरूरी है और कंपनी को पता करना बहुत जरूरी है। ये आज दो चीजें पता करनी है और उसके बाद में जस्ट फॉर योर नॉलेज के रेज्यूम्स जो होते हैं ये एक जो मतलब एक वेल टू डू कंपनी होती है, एक अच्छी कंपनी होती है, वो लोग कम से कम 1000 रेज्यूम्स पर मंथ रिसीव बाय देम। ओके, दे बेसिकली रिज्यूम मोर देन 1000 रेज्यूम्स पर मंथ एंड पॉसिबली 200-300 रेज्यूम पर जॉब अवेलेबल, मतलब कि जो भी एक जॉब अवेलेबल है उसके लिए 200-300 रेज्यूम्स आते हैं। तो यहाँ पे हमको समझना चाहिए कि इतने सारे रेज्यूम्स आते हैं एंड लेट मी टेल यू कि जितने भी HR प्रोफेशनल्स होते हैं जो कंपनी में बैठे होते हैं वो हार्डली
they only take a few minutes. They hardly take few minutes to, you know, sort out resumes. तो वो एक रेज्यूम को हार्डली 30 सेकेंड्स या 60 सेकेंड्स देते हैं एंड इन दीस 30 और 60 सेकेंड्स इसके बाद में वो रेज्यूम को उनको आगे बढ़ाना है, उसको शॉर्टलिस्ट करना है या उसको जो है तो साइडलाइन कर देना है, ये उनके ऊपर डिपेंड होता है। तो आपका रेज्यूम जितना अच्छा होगा उतनी ज्यादा चांसेस हो गया आपका इंटरव्यू में पहुंचने के लिए। नाउ देयर आर बेसिकली 3 टाइप्स ऑफ रेज्यूम फॉर्मेट्स। वन इज अ रिवर्स क्रोनोलॉजिकल रेज्यूम, उसमें जो है तो लेटेस्ट वर्क से जो है तो आपका फर्स्ट आपने जो जॉब की थी वहां तक जो है तो ये जाता है। ये उन लोगों के लिए बनाया जाता है जिनके पास में बहुत ज्यादा वर्क एक्सपीरियंस है और एक ही टाइप का वर्क एक्सपीरियंस तो ये उन लोगों के लिए होता है। देन देयर इज फंक्शनल और फ्रेशर रेज्यूम होता है। ये जनरली जो हम बात करेंगे ये आप लोगों का यही रेज्यूम टाइप है, यही फॉर्मेट है जिसमें फ्रेशर्स या एक दो साल का जिनका एक्सपीरियंस होता है वो लोग इनका ये रेज्यूम बनता है। देन देयर इज अ कॉम्बिनेशन फंक्शनल एज वेल एज क्रोनोलॉजिकल। ये डाइवर्स स्किल वाले जो लोग होते हैं जो बहुत अलग अलग पोजीशंस पे काम कर चुके होते हैं, जैसे कि अ पर्सन हु वर्क्ड इनटू एचआर डिपार्टमेंट और आल्सो इनटू सेल्स डिपार्टमेंट, आल्सो इनटू एकेडमिक्स इन रिसर्च इन सम अदर डिपार्टमेंट, तो उन लोगों के लिए ये रेज्यूम बनता है विच इज नोन एज कॉम्बिनेशन रेज्यूम। नाउ बिल्डिंग अ रेज्यूम, जब आप रेज्यूम बनाना शुरू करो, मेरी अगर लैंग्वेज सबको क्लियर हो रही है तो आई वुड लाइक टू पीपल टू राइट यस इन द चैट बॉक्स एंड माय क्लीग मिस्टर फैसल विल अकोमोडेट मी विथ यस और नो, कैसे रिस्पांस आ रहे हैं। मेरी लैंग्वेज क्लियर है आप लोगों को, आवाज क्लियर है? यस सर, मेजॉरिटी ऑफ स्टूडेंट्स आर टाइपिंग यस। सॉरी, yes sir, majority of students are typing this, you are yes sir. Okay, it's clear, it's clear, it's clear. Okay, because bangla students hai I know aur main mix isliye chalne de raha hu english plus hindi which in common we called as english. Okay, now before building the resume wo kar lenge ji, yahan sab kar lenge, no issues in building. Okay, thank english, you english hindi is okay. Theek hai, thank you sir. Now understand that before building the resume you also understand that you should not copy paste anyone's resume. Like bahut sare log hote hain wo kya karte hain, they go for taking someone else's resume, dost ka resume ya bade bhai ka resume ya kisi senior ka ya koi acha net pe resume dikh gaya wo le lete hain, usme jo hai to apna naam contact information change kar dete hain, thodi bahut cheeze change karte hain aur wo chalne dete hain. That is a very hazardous job and it can land you in various kind of trouble, so do not ever go for these kind of things. Make your own resume, okay? Make your own resume. और आपका जो resume बनता है वो employer को ध्यान में रख के बनाया जाता है। वो किस तरह से बनाया जाता है? That point we are going to discuss later on. Then never refer to the personal advantages. आपके resume में आपको personal advantages नहीं डालने हैं। जैसे कि आप डाल दोगे कि मेरे को जो है तो 5 लाख रुपए सैलरी चाहिए, मेरे को जो है तो ये पोजिशन चाहिए, वो पोजिशन चाहिए, इस टाइप की चीजें आपको नहीं डालनी चाहिए। और टाइपोग्राफिकल और ग्रामेटिकल स्पेलिंग मिस्टेक्स ये जो है तो हमको चेक करते रहना चाहिए। नाउ कम्स द सेक्शंस ऑफ रेज्यूम एंड एज आई एम मेंशनिंग देयर आर बेसिकली 6 to 7 सेक्शंस इन अ रेज्यूम, जो फंक्शनल रेज्यूम होता है उसके अंदर और बाकी रेज्यूम में भी। इन सेक्शंस को सेक्शन नंबर्स मैंने दे रखे हैं जस्ट फॉर योर अंडरस्टैंडिंग। जो बच्चे कॉपी पेन के साथ बैठे हैं, खाता पेन कहते हैं आई गेस उसमें आपके बंगाली में, तो उसमें आप लिख सकते हैं, अदरवाइज यू कैन टेक अ स्क्रीनशॉट ऑफ दीस स्लाइड्स, ये आपको काम में आएगी बाद में। हर सेक्शन जो है ये बहुत काम का है, एक एक सेक्शन को मैंने डिवाइस किया है, आप उसके हिसाब से अपना रेज्यूम बना सकते हैं। इसके यही फॉर्मेट में जाना है आपको, सेक्शन 1 में सेक्शन 1 लिखने की जरूरत नहीं है। आइडेंटिफिकेशन इन्फॉर्मेशन लिखा तो भी चलेगा, नहीं लिखा तो भी चलेगा। बोल्ड में ऊपर में आपका नाम आना चाहिए, दैट इज यहाँ पे जैसे लिखा है राहिल खान, उसके नीचे आएगा आपका मोबाइल नंबर, कॉन्टेक्ट डिटेल्स रहेगी, ईमेल आईडी विच इज वेरी एसेंशियल नाउ अडेज, एंड देन योर एड्रेस। ओके, यहाँ पे एड्रेस आपका करंट एड्रेस रहेगा, ओके, और बाद में आप परमानेंट एड्रेस और करंट एड्रेस दोनों भी डाल सकते हैं। और साथ में आप लगाओगे यहाँ पर एक ब्यूटिफुल प्रोफेशनल फोटो, ओके, नॉट द फोटोज विच यू आर पुटिंग ऑन योर इंस्टाग्राम अकाउंट और फेसबुक अकाउंट और डीपी ऑफ योर दिस थिंग योर व्हाट्सएप।
but you have to put it a professional photograph, the one which you can see over here. Fine. So this will be your first section. इसके बाद में आप एक जो है तो नीचे line लगा सकते हो, section इसको जो है तो end कर सकते हो. Next section comes as a professional summary और objective statement. आप लोगों के जो केस में है वो ऑब्जेक्टिव स्टेटमेंट ज्यादा बेटर पॉइंट होता है. तो आप ऑब्जेक्टिव स्टेटमेंट लिखोगे पहले बोल्ड में, और उसके बाद में जो है तो आप लिखोगे कि आपका ऑब्जेक्टिव स्टेटमेंट क्या है. ये पर्पस सर्व करता है, ये कम्युनिकेट करता है आपको कि द मोस्ट इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट ऑफ द रिज्यूम इन जस्ट अ फ्यू लाइन्स. बहुत एक दो तीन लाइन के अंदर में, इसमें पैराग्राफ नहीं लिखना है, दो से तीन लाइन के अंदर में आपको ये लिखना है कि आप कंपनी को किस तरह से बेनिफिट कर सकते हो. अब यहाँ पे और एक चीज ध्यान में रखिए जो हमने पहले भी डिस्कस की थी कि कंपनी आपको किस तरह से बेनिफिट करेगी, ये नहीं लिखना है, बल्कि ये लिखना है कि आप कंपनी को किस तरह से बेनिफिट कर सकते हो. ओके, सो ये होता है एक अच्छा ऑब्जेक्टिव लिखने का तरीका. और यही दो तीन लाइन जो है ये जनरली जो है तो जो रिक्रूटर होते हैं, जो एम्प्लॉयर होते हैं, वो इसी के ऊपर में एम्फेसिस करते हैं. और यही देखकर जो है तो वो आपको आगे इंटरव्यू के लिए बुलाना है या नहीं बुलाना है, उस चीज के ऊपर में वो सोचते हैं. फाइन, सो ऑलवेज अंडरस्टैंड कि जब ये ऑब्जेक्टिव पॉइंट लिखो तो बहुत सोच समझ के, अपनी स्ट्रेंथ को, अपनी सारी चीजों को देखते हुए कि आप कंपनी को किस तरह से, जॉब को किस तरह से बेनिफिट कर सकते हो, वो लिखना है. और इसके लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि ये लिखे, सोच कर लिखे, इसका ग्रामर स्पेलिंग सारी चीजें जो है तो किसी सीनियर से, किसी जानकार व्यक्ति से चेक करवाए, उनसे बैठकर सीखे. ओके, थैंक यू. देन नेक्स्ट इज एजुकेशनल क्वालिफिकेशन. अब ये सेक्शन 3 आ गया. ये आप लोगों के केस में सबसे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंस रखता है, बिकॉज आपके पास में अभी जो है तो डिग्रीज हैं, मेन है वो शो करने के लिए. और ये रिवर्स क्रोनोलॉजी में जाती है डिग्रीज हमेशा, मतलब रिसेंट सबसे पहले आता है और जो आपने पहले किया था वो सबसे बाद में आता है. और इसमें आपको जो है तो पोस्ट ग्रेजुएशन से लेकर तो SSC, मतलब कि आपके 10th स्टैंडर्ड तक ही जाना है. अभी कोई ग्रेजुएट है तो वो ग्रेजुएट से लेकर तो 10th स्टैंडर्ड तक जाएगा. कोई अगर HSC है तो HSC से अपना जो है तो वो कहां तक जाएगा, वो जाएगा अपने SSC तक. इसके नीचे का क्वालिफिकेशन देने की जरूरत नहीं है. Why? Because these three things are the examinations taken by some authorities like boards and universities. तो ये तीनों चीजों को आपको एम्फेसिस करना है. और ये तीनों चीजों की आपके आपको सर्टिफिकेट मिलते हैं. आपको SSC का भी सर्टिफिकेट मिलता है, HSC का भी सर्टिफिकेट मिलता है, एंड यू ऑल्सो गेट दी सर्टिफिकेट फॉर योर ग्रेजुएशन एंड पोस्ट ग्रेजुएशन. इसमें आपका स्टार्ट ईयर, एंड ईयर आएगा एक कॉलम में, सेकंड कॉलम में आपका जो भी पोस्ट ग्रेजुएशन किया है उसका नाम आएगा, जैसे MA इन इंग्लिश लिटरेचर, या MCOM इन अकाउंटेंसी, या MBA, या ME, whatever. उसके बाद में आपका जो है तो ग्रेजुएशन आएगा BA, BSc, BCOM, BE, whatever. देन उसमें उसी का इंस्टीट्यूट नेम आएगा, यूनिवर्सिटी का नाम आएगा, एंड साथ में उसके सामने जो एक कॉलम आप देख रहे हैं वहां पे आपका CGPA या आपका परसेंटेज आएगा. क्लियर? सो इस तरह से आपका आएगा और ये SSC तक आप लिखोगे. नेक्स्ट कम्स एज योर वर्क और इंटर्नशिप एक्सपीरियंस. अब यहाँ पे एम्फेसिस देखिए आप, मैंने वर्क से पहले इंटर्नशिप लिखा है, क्योंकि कई लोगों को वर्क एक्सपीरियंस नहीं रहता है बट दे हैव इंटर्नशिप एक्सपीरियंस. अगर आपने कोई समर इंटर्नशिप की होगी, नहीं की है तो आई विल टेल यू कि प्लीज समर इंटर्नशिप करिए. ऑनलाइन इंटर्नशिप भी बहुत सारी अवेलेबल है आजकल, उसके लिए भी जाइए. ये आप लोगों के रिज्यूम में एक बहुत अच्छा, आप लोगों को मतलब बेनिफिट देने वाली चीज है और ये बहुत मतलब इंपॉर्टेंस रखती है. अगर आपने कहीं इंटर्नशिप की है और आप उसको लगाते हो कि आई हैव डन इंटर्नशिप 3 months और 2 months इंटर्नशिप इन सो एंड सो कंपनी एट सो एंड सो पोजिशन, और आप पूरा उसका लिखते हो क्या क्या आपने किया है उसमें, तो देन यू विल गेट द मैक्सिमम चांसेस कि आपका रेज्यूम शॉर्टलिस्ट हो जाए. ओके, देन नेक्स्ट इज अकॉम्प्लिशमेंट और अचीवमेंट्स. अकॉम्प्लिशमेंट्स एंड अचीवमेंट्स, इट इज समथिंग कि आपने लाइफ में और एक्स्ट्रा क्या किया है. जैसे कि होता है ना को करिकुलर एक्टिविटीज या एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज, आपने जो है तो कहीं क्विज कॉम्पिटिशन जीता होगा कॉलेज में, या आपने कोई पोस्टर कॉम्पिटिशन में जो है तो पार्टिसिपेट किया होगा, या आपने जो है तो कोई डिबेट कॉम्पिटिशन में पार्टिसिपेट किया होगा, या उसके अलावा आपने कोई अपनी टीम में के साथ हॉकी या क्रिकेट टीम या फुटबॉल, आई नो वेस्ट बंगाल इज कॉल्ड फाउंड अप ऑफ सॉकर, तो फुटबॉल में आपने जो है तो कुछ किया होगा, तो दोज काइंड ऑफ थिंग्स यू कैन पुट ओवर हियर बिकॉज दीज थिंग्स ऑल्सो शो यूर स्ट्रेंथ. जैसे कि आप अगर फुटबॉल में आपकी टीम जीती है तो दैट मीन्स यू आर अ टीम प्लेयर, आपने फुटबॉल खेला है, यू नो
हाउ टू गेट अलॉन्ग विथ अ टीम. अगर आपने डिबेट कॉम्पिटिशन में जीता है दैट मीन्स यू आर वेरी गुड कम्युनिकेटर एज वेल एज यू आर अ सोलो प्लेयर. ओके, आप अकेले भी काम कर सकते हो और आपने डिबेट में जो है तो जीता है, मतलब आप बहुत अच्छे कम्युनिकेटर भी हो, ये आपकी वॉइस स्ट्रेंथ को बताता है. फाइन, तो ये सारी चीजें हैं, ये बतानी है आपको. देन कम्स स्किल्स एंड स्ट्रेंथ, दो चीजें हैं. पहले हम स्किल्स के बारे में बात करेंगे. स्किल्स लाइक आपने, हम लोग एक्वायर करते हैं स्किल्स ज्यादातर, ओके, और लर्न करते हैं हम स्किल्स, या कुछ काम करते करते उसको एक्वायर करते हैं. ये होती है हमारी स्किल्स. जैसे कि सर्टिफिकेशन इन फ्रेंच लैंग्वेज, यहाँ पे मैंने एक एग्जांपल रखा है. आपके इसमें हो सकता है आपने कोई कंप्यूटर का सर्टिफिकेशन या डिप्लोमा किया हो, वो आपको यहाँ लिखना है. फोटोशॉप वगैरह का लिया है, वो आप यहाँ पे लिख सकते हो, बिकॉज आपको वो स्किल्स आती है, आप कंप्यूटर के ऊपर काम कर सकते हो. और मैं चाहूंगा हर स्टूडेंट, अगर जो भी वो कंप्यूटर्स के बारे में जानते हैं या उनके पास में कोई भी सर्टिफिकेशन है, प्लीज पुट इट इन योर रिज्यूम, बिकॉज आज की दुनिया में आईटी कंप्यूटर्स के बारे में नॉलेज होना बहुत जरूरी है, एंड इट प्लेज अ वेरी वाइटल रोल. देन आता है स्ट्रेंथ. स्ट्रेंथ्स आर समथिंग, यू नो, कि आप कितने अच्छे कम्युनिकेशन हो करते हो, या आप वेल ऑर्गेनाइज्ड हो, ये सारी चीजें आपके स्ट्रेंथ को जताती है. आप लिख सकते हो कि कौन कौन सी लैंग्वेजेस में आपका जो है तो कम्युनिकेशन है, या आप कितना अच्छा कम्युनिकेशन कर सकते हो. दीज आर योर स्ट्रेंथ. नेक्स्ट इज पर्सनल डिटेल्स. दिस इज द सेवेंथ सेक्शन एंड द लास्ट सेक्शन. पर्सनल डिटेल्स को हमेशा लास्ट में लिखते हैं. मैंने बहुत सारे रेज्यूम्स देखे हैं अपने लाइफ में फ्रेशर्स के स्पेसिफिकली. कुछ तो ऐसे होते हैं कि जो 2-3 साल जॉब किए हैं उनके भी रेज्यूम आते हैं, वो पर्सनल डिटेल्स बहुत पहले लिख देते हैं, जबकि पर्सनल डिटेल्स पहले लिखने की जरूरत नहीं है. पर्सनल डिटेल्स सबसे लास्ट में आती है, जैसे कि आपकी डेट ऑफ बर्थ है, आपका लैंडलाइन नंबर है, आपका अल्टरनेट नंबर है, नेशनलिटी आपकी इंडियन है, सबको पता है, परमानेंट एड्रेस है, करंट एड्रेस है, परमानेंट एड्रेस जो आपके आपके आधार कार्ड पे है, और करंट एड्रेस इज समथिंग जो आप अभी जहाँ पर रह रहे हो. जैसे बहुत सारे बच्चे, आई हर्ड इन दिस वेबिनार दे आर फ्रॉम कैलकटा, बट आई डोंट नो, मोस्ट पीपल मे बी फ्रॉम सम अदर प्लेसेस, लाइक आसनसोल से होंगे, लाइक दे मस्ट बी बिलोंगिंग टू सम अदर पार्ट्स ऑफ वेस्ट बंगाल. तो वो लोग जो होंगे वो अभी कलकत्ता में रह रहे हैं, तो उनका जो आसनसोल का एड्रेस है वो जो है तो वो क्या होगा, वो होगा उनका परमानेंट एड्रेस, बट वो कलकत्ता में जहाँ पे रह रहे हैं वो उनका करंट एड्रेस होगा. सो दिस इज दी ट्रिक. तो ये दोनों एड्रेस डालने बहुत जरूरी है. और करंट एड्रेस, अगर आप कलकत्ता में जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हो और आपके पास में करंट एड्रेस वहाँ का है, तो इट गिव्स वेरियस बेनिफिट, क्योंकि वो एम्प्लॉयर को पता है कि आप बहुत जल्दी यहाँ पर जो है तो काम करना शुरू कर दोगे. मैरिटल स्टेटस एंड ऑल दोस थिंग्स, दिस आर नॉट इंक्लूडेड इन रेज्यूम. यस, इट इज इंक्लूडेड इन सीवी, करिकुलम विटाए. देन कम्स रेफरेंसेस. रेफरेंसेस आपको डालने हैं कि आप किन लोगों को, कौन लोग हैं ऐसे सोसाइटी में जो आप लोगों को, आपको जानते हैं. नाउ ऐसे लोगों के नाम डालिए जैसे कि प्रिंसिपल ऑफ योर कॉलेज, सम एचओडीज ऑफ योर कॉलेज, उनके नाम आप डाल सकते हैं. उसके अलावा अगर आपने इंटर्नशिप कहीं की है, वहाँ के कंपनी का जो आपका सुपरवाइजर था, जो जिसके अंडर में आप इंटर्नशिप कर रहे थे, उनका नाम आप डाल सकते हो. या सम बिग शॉट पर्सन इन योर सोसाइटी जिनका नाम और नंबर आपको पता हो, उनका डाल सकते हो. मगर ऐसे ही व्यक्तियों का डालो नंबर या नाम जो कि आपको जानते हैं और वो आपके बारे में पॉजिटिव फीडबैक दे सकते हैं. Am I clear? आवाज आ रही है मेरी सर? Yes sir. Hello. आप लोग अपने प्लीज चैट बॉक्स में यस या नो लिखें, तभी हमें समझ में आएगा कि आपको समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है. ओके, अमीर शोभा के जिज्ञेस कुछ रिक्वेस्ट कर छी, यदि आपने बुझते पाचें काइंडली यस और नो लिखें, और आपने चैट बॉक्स में अपनी प्रश्न लिखते पारें, ताले हमरा बुझते पारबो কোথায় प्रॉब्लम হচ্ছে আর কোথায় আপনাকে আর বোঝাতে হবে. ঠিক আছে, বুঝতে পারছে কি না? প্লিজ কারিয়ান ভাই. You can even communicate with me a little bit in Bangla, I know. ठीक है. इटको आती है थोड़ी बहुत बांग्ला. एकदम बुझते पाची हम. एकदम बुझते पाची. बिल्कुल समझ रहे. तो अभी हम यहाँ पे देखेंगे कि जो रेज्यूम का आपका डॉक्यूमेंट होगा वो आप कौन से पेज पर और कैसे बनाओगे. ये बहुत एक और एक इम्पोर्टेंट चीज है, इसका भी स्नैपशॉट आप खींच के रखिए. जो पेपर आप यूज करोगे ये जनरली एग्जीक्यूटिव बॉन्ड या ATGSM का पेपर आता है. आप किसी भी जेरोक्स की दुकान पे जाओगे या साइबर कैफे में जाओगे तो उन लोगों के पास ये अवेलेबल होता है या आपको दे देंगे वो लोग. ओके,
उसके बाद में, क्योंकि प्रिंट आउट आप वहीं से लोगे, उसके बाद में ये पेपर जो होना चाहिए ये ब्लैक सॉरी व्हाइट पेपर होना चाहिए, और आप जो फॉन्ट यूज करोगे वो ब्लैक होना चाहिए। कलरफुल रेज्यूम बनाने की कोई जरूरत नहीं है। बहुत सारे लोगों को लगता है कलरफुल रेज्यूम बनाएंगे तो वो बड़ा अच्छा लगेगा, वो खूबसूरत लग सकता है, मगर वो जिस तरह की जॉब्स हम लोग जाते हैं, चाहे वो सेल्स के लिए जाए, चाहे वो एडमिन रिलेटेड जाए, एचआर जॉब के लिए जाए, या किसी और बैक ऑफिस जॉब के लिए जाए, ये सब चीज़ों में कलरफुल रेज्यूम की कोई ज़रूरत नहीं होती है, और वो बहुत ही लाउड होते हैं, बहुत ही अजीब होते हैं। वो रेज्यूम्स चलते हैं उन लोगों के लिए जो कि एडवर्टाइजिंग एडवर्टाइजमेंट इंडस्ट्री में होते हैं, या फाइन आर्ट्स वाले मतलब कैटेगरी के लोग होते हैं, या वो मॉडलिंग वाले या टीवी आर्टिस्ट, ये सब जो लोग होते हैं उनके रेज्यूम्स बनते हैं। मैं उन लोगों को भी बताता हूँ, उन लोगों के रेज्यूम्स भी मैंने बना के दिए हैं। वो रेज्यूम्स जो होते हैं वो बहुत कलरफुल और बहुत अलग टाइप के होते हैं, उनकी फोटोज भी अलग होती है उसमें। सो डोंट गो फॉर दैट, सिंपल वाइट पेपर होना चाहिए और फॉन्ट जो है वो ब्लैक होना चाहिए। 1 inch का मार्जिन हमको हर चारों साइड से छोड़ना है पेपर के ऊपर में, ठीक है। उसके बाद में जो फॉन्ट साइज होगा, जो मेन फॉन्ट साइज होगा जिसमें आप अपना नाम लिखोगे बोल्ड में लिखना है, तो वो आएगा 16 का, ठीक है, ये चीज याद रखिए। उसके बाद का कोई भी जो फॉन्ट है उसका साइज 16 नहीं होगा, सिर्फ ऊपर वाली जो हेडिंग होगी आपके नाम की, इट विल बी ओनली इन फॉन्ट 16। उसके बाद में जो साइड हेडिंग्स आप दोगे, जो सेक्शन हेडिंग्स, जैसे कि हमारा पहला सेक्शन हेडिंग क्या था, कौन लिख के बताएगा चैट बॉक्स में प्लीज। सेकंड सेक्शन हेडिंग क्या था हमारा, पहला तो नाम था, आइडेंटिफिकेशन छोड़ दो, सेकंड सेक्शन हेडिंग क्या था हमारा, इफ एनी वन कैन राइट इट इन चैट बॉक्स। सर कुछ आ रहा है आंसर? यस सर, बहुत सारे आंसर आ रहे हैं। जावेद हुसैन हैज रिटन ऑब्जेक्टिव स्टेटमेंट, वेरी गुड, देन आई एम सक्सेसफुल, देन आई एम कंसीडरिंग आई एम गेटिंग सम सक्सेस, बिकॉज़ बच्चों को समझ में आ गया। क्योंकि आज क्या हुआ ना, आज मेरा लैपटॉप आई एम नॉट वर्किंग, तो आई एम टेकिंग इट ऑन माय मोबाइल फोन, बट स्टिल द स्टूडेंट्स आर अंडरस्टैंडिंग दिस थिंग। जो सेक्शन हेडिंग्स आप लिखोगे, लाइक योर ऑब्जेक्टिव स्टेटमेंट, उसके बाद में एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, देन योर अकम्पलिशमेंट, स्किल्स एंड ऑल, ये सब 14 का साइज आएगा उसका, फॉन्ट साइज उसका 14 होगा, कलर ब्लैक की होगा, ठीक है। और जो बैलेंस टेक्स्ट होगा, जैसे कि आप लिखोगे ऑब्जेक्टिव स्टेटमेंट, आप ऑब्जेक्टिव स्टेटमेंट लिख रहे हो कि सपोज आई वांट टू सिक्योर अ जॉब, मतलब जो भी आप लिखना चाहते हो ऑब्जेक्टिव स्टेटमेंट, कि एज ए गुड कम्युनिकेटर आई वांट टू बेनिफिट डिपार्टमेंट टू जनरेट मोर रिवेन्यू, आप ये बताना चाह रहे हो, ओके, और टू जनरेट मोर पब्लिक रिलेशन, ये आप बताना चाह रहे हो। तो ये जो फॉन्ट आएंगे ये स्टेटमेंट के, ये 12 के साइज में आएंगे, 12 फॉन्ट साइज में आएंगे, ओके। स्टैंडर्ड फॉन्ट जो यूज होते हैं जनरली वो एरियल या कैलिब्री होते हैं, नाउडेज समटाइम्स टाइम्स न्यू रोमन भी किया जाता है, बट जनरली एरियल या कैलिब्री होता है स्टैंडर्ड फॉन्ट साइज। एंड वो ऑनवलप इज देयर, ऑनवलप आई एम टॉकिंग अबाउट कि कई सारी, अब तो बंद हो गया है, बिकॉज अभी सारा का सारा जो रिज्यूम आप जो सेंड करते हो वो अपने ईमेल से करते हो, इलेक्ट्रॉनिकली सेंडिंग मोड पर हम आ चुके हैं। बट इससे पहले या कुछ गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन या सेमी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन होती है, या कुछ पुरानी ऑर्गेनाइजेशन होती है, वो बाय हार्ड कॉपी भी मांगती है। तो इसमें आपका जो ऑनवलप होगा जिसमें आप रिज्यूम रखोगे वो 6x9 का होगा, जिसमें आपका जो A4 साइज का पेपर होगा, जो हमारा 30 GSM का A4 साइज का पेपर है, ये सिर्फ 1 fold में आएगा, मतलब इसको आप बीच में से एक फोल्ड करोगे और उसमें रख दोगे, ठीक है। और इसके साथ में आपका जो जाएगा, ये देखो ये लेआउट है जो हमने बता दी वो पहले ही, इसके साथ जाएगा आपका कवरिंग लेटर। अब कवरिंग लेटर जो है ये एक ऐसा लेटर होता है कि आप ये एड्रेस करते हो कि आप किसको रेज्यूम भेज रहे हो, आप HR मैनेजर को भेज रहे हो, आप जो है तो कोई HOD को भेज रहे हो, कोई डिपार्टमेंट के लाइक प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के HOD को भेज रहे हो, या आप जो है तो वाइस प्रेसिडेंट सेल्स को भेज रहे हो, या आप जनरल मैनेजर जो है तो मतलब ट्रेनिंग एंड लर्निंग डिपार्टमेंट को भेज रहे हो, L&D डिपार्टमेंट जिसको हम बोलते हैं, या फिर आप जो है तो रेज्यूम अपना R&D डिपार्टमेंट को भेज रहे हो, अकाउंट्स डिपार्टमेंट फाइनेंस डिपार्टमेंट के HOD को या वाइस प्रेसिडेंट को भेज रहे हो, इट डिपेंड्स, फाइन। सो ये जितना भी है आप जैसे भेज रहे हो इनको, तो उसका नाम रहेगा वो बंदे का या उनका डेजिग्नेशन रहेगा। उसके अलावा आप उसके अंदर में अपनी स्ट्रेंथ के बारे में लिखोगे 2-3 लाइन,
आप इस जॉब को, आपको किस तरह से पता चला ये जॉब, कहाँ से पता चला, उसका रेफरेंस भी दे सकते हैं आप, और ऑर्गेनाइजेशन के बारे में आप कुछ लिख सकते हो कि व्हाई यू वांट टू वर्क इन दिस ऑर्गेनाइजेशन, या आप इस ऑर्गेनाइजेशन के लिए फिट क्यों हो, ये सारे पॉइंट लिख सकते हो, एंड देन यू कैन क्लोज द थिंग्स. सो ये होता है आपका कवरिंग लेटर. दीज आर माई बेस्ट रेज्यूम राइटिंग टिप्स. नंबर वन इज अवॉइड वैग्यू टर्म्स लाइक डिटेल्ड ओरिएंटेड और हार्ड वर्कर. ये जो हार्ड वर्कर और डिटेल ओरिएंटेड वर्ड्स होते थे ना, ऐसे वैग्यू वर्ड्स इसको आजकल कहा जाता है, ऐसे वर्ड मत डालो. ओके, आज के दिन में इसको यूज करने की कोई जरूरत नहीं है. देन साइट इंस्टेंसेस योर स्किल्स बेनिफिटेड योर टीम और एम्प्लॉयर. टीम और एम्प्लॉयर मतलब जैसे आपने इंटर्नशिप की होगी या कॉलेज में कोई ऐसा काम किया होगा, जैसे पोस्टर प्रेजेंटेशन में आपकी टीम रही होगी, या आपका जो है तो हॉकी या क्रिकेट का कोई मैच होगा उसमें आपने खेल रहे होगे, तो आपका एग्जाम्पल दो कि प्लेड अ यू नो कॉन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट रोल, कि मैंने जो है तो टीम में कॉन्फ्लिक्ट आ रहा था उसको हटाने के लिए मैंने कुछ काम किया, एंड दैट्स वाई वी वोन द कप. तो ये जो होता है ये आपका एक, ये एक और एक स्ट्रेंथ दर्शाएगा कि आपके अंदर में कॉन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट की एबिलिटी है, कि आप जो कॉन्फ्लिक्ट मतलब कि जो हल्के फुल्के लड़ाई झगड़े या कोई कॉन्फ्लिक्ट आता है ना दो लोगों की सोच में, उसको हटाना. तो ये कॉन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट जो है तो आजकल कॉर्पोरेट वर्ल्ड में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस से देखा जाता है. सो दिस इज द थिंग. देन मेक योर कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन मोर प्रोमिनेंट. आपको जैसे मैंने बताया, इसीलिए मैंने बताया कि आपके सबसे नाम के नीचे में सबसे पहले आपका जो है तो नाम के बाद में सेकेंड पोजिशन पे आपका कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन आना चाहिए. दैट इज योर ईमेल आईडी, योर मोबाइल नंबर एंड एड्रेस एज वेल. बट एड्रेस जो है तो वो सेकेंडरी आजकल हो गया है, डालना तो है ही आपको, मगर आपका सारा कम्युनिकेशन आपके मोबाइल नंबर पे होगा या आपके जो है तो ईमेल पे होगा. सो ये दो ही तरीके से जो है तो आपको एड्रेस मतलब आपको जो है तो कम्युनिकेट किया जाएगा, तो इसीलिए इसको बेटर रखें. देन यूज बुलेट पॉइंट, जैसे मैंने रखे थे बुलेट पॉइंट्स होने चाहिए, उससे जो है तो विजिबिलिटी दिखती है रिज्यूम की. एंड यूज क्लीन जॉब अप्रोप्रिएट टेम्पलेट, जैसे मैंने एक टेम्पलेट आपको बताया, ये क्लीन जॉब अप्रोप्रिएट टेम्पलेट रखना है. दैट वॉज द फर्स्ट पार्ट ऑफ अवर सेक्शन of our session today, that was resume writing. एक बार once you have made a good resume और ये resume आपका जो है तो employer तक पहुंच गया, then after your resume may get the chances of shortlisting. Okay, shortlist होते हैं आपके resume. जैसे मैंने बताया, अगर आप clean इस तरह से बनाते हो resume, objective properly लिखते हो, और last में एक चीज और आती है resume के last में, होता है declaration. That all the above information given by me are true to best to the my knowledge. और उसमें आपका signature होता है. इसको कहते हैं self attestation. इसके बारे में हम last में बात करेंगे अगर आप लोग question raise करोगे तो. ठीक है, ये चला जाता है. फिर आपको जो है तो interview के लिए बुलाया जाता है. And if they are calling you to for interview, interview में देखिए किस तरह से आप सभी लोग एक ही हिसाब से खड़े हैं. And all those are penguins. इसलिए बताया गया है कि सब एक ही जैसे हैं. Now What do you have? Some extra things which you can offer to the company. आप कंपनी को क्या ऑफर कर सकते हो, क्या एक्स्ट्रा थिंग ऐसी है जो कंपनी आपसे चाह सकती है, बिकॉज सब तो एक जैसे हैं. तो यही चीज होती है इंटरव्यू में देखने लायक. नाउ बिफोर दैट वी विल मूव टूवर्ड्स अ वीडियो. सर ये आवाज आ रही है वीडियो की? Voice is not there, sir. अभी आ रही है? Okay. आ रही है? Preparing for the interview. Remember, वो video इस बारे में था कि एक बंदा है जो पहली जॉब के लिए जा रहा है, बट उसको वो जो पहली जॉब है उसको पता नहीं है हाउ टू मेक रेज्यूम. तो वो जो सेकेंड फेलो है, ही इज एक्चुअली एक्सप्लेनिंग हिम कि किस तरह से रेज्यूम बनाना है, एक पेज का बनाना है, किस तरह से रेज्यूम को भेजना है, और उसके बाद में किस तरह से जॉब में बिहेव करना है. ऑल दोस थिंग्स वी आर गोइंग टू सी इन दिस पर्टिकुलर प्रेजेंटेशन. नाउ नंबर वन थिंग, प्रिपेयरिंग फॉर द इंटरव्यू. हमने पहले देखा कि प्रिपेयरिंग फॉर द रेज्यूम. ओके, पहले हमने प्रिपेयर किया हमारे आपको अपने आप को रेज्यूम लिखने के लिए. रिमेंबर इट, यू वेयर फर्स्ट प्रिपेयर यूर सेल्फ फॉर राइटिंग अ रेज्यूम. ओके, ऑन वॉट टू पॉइंट्स, नो योर सेल्फ एंड नो द जॉब, ऑन दीज टू पॉइंट. Now you are preparing yourself once you have got the call, interview call from the recruiter that your resume has been shortlisted and you have been called for the interview on so and so place. Please come
ऑन दिस दिस टाइम, तो अब आपको इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर होना है, ये बहुत बड़ी एक चीज है, क्योंकि आपका जो जॉब होता है ड्रीम जॉब या जो भी जॉब आप करना चाहते हो, उसमें आप पहले नहीं पहुंचते हो, आपका रेज्यूम पहले पहुंचता है, तो रेज्यूम आपको रिप्रेजेंट कर चुका है, आधा काम आपका हो गया, मतलब कि 30-40% काम आपका हुआ है, फाइन, कि आपका रेज्यूम पहुंच गया, आपके बारे में उसने कुछ बातें बता दी। अब जो 60-70% वर्क है, इट विल बी डन योर इंटरव्यू, क्योंकि ये इंटरव्यू जो होगा यहाँ पे आपको वो जज करेंगे पूरी तरह से इन अ फिजिकल फॉर्म। नाउ इसमें आपको क्या करना है, सबसे पहले रिसर्च द कंपनी, ओके, प्रिपेयर करो अपने आप को, पहले जैसे ही आपको पता चल गया कि एक्स वाई जी कंपनी से आपको जो है तो सपोज ऑफर आया है, अब वो एक्स वाई जी जो कंपनी है उसके बारे में पता करिए कि वो कंपनी कौन सी है, हम आगे उसके बारे में देखेंगे, रिसर्च करना है। देन शेयर एग्जांपल ऑफ अचीवमेंट्स, डिस्क्राइब द सिचुएशन द टास्क द एक्शन यू टुक एंड द रिजल्ट्स ऑफ योर एक्शन, असेंबल रिलेवेंट इन्फॉर्मेशन बिफोर हैंड, ये सारी चीजें आपको अपने बारे में भी स्ट्रेंथ वगैरह सारी गैदर करनी है, ओके, ये सारी आपकी प्रिपरेशन रहेगी। नाउ फर्स्ट थिंग, रिहर्सिंग फॉर योर इंटरव्यू, रिहर्सिंग फॉर योर इंटरव्यू इज समथिंग कि आपको रिहर्स करना है, ओके, रिहर्स करना है मतलब कि आपको खुद रिहर्स करना है, पहले आपको रिसर्च करना है, ओके, कंपनी के बारे में कि कंपनी कितनी ओल्ड है, कब उसका एस्टैब्लिशमेंट हुआ था, लाइक यू नो हर कंपनी का एस्टैब्लिशमेंट होता है, एस्टैब्लिश्ड इन द ईयर 1947, 1982, 1985, जो जो कंपनी होती है वो ईयर में एस्टैब्लिश होती है, वो तब एस्टैब्लिश हुई थी, पहले जब एस्टैब्लिश हुई तो उनके पास कितने प्रोडक्ट्स थे, कितनी सर्विसेज थी, आज उनके पास में कितने प्रोडक्ट्स हैं, कितनी सर्विसेज हैं, आज उनका मार्केट रीच कितना है, मतलब उनके ऑफिसेज कौन कौन सी जगह है इंडिया या अब्रॉड में, आज उनके पास में टास्क फोर्स कितना है, मतलब कितने लोग उनके साथ काम कर रहे हैं, आज उनके कौन से जो है तो बेस्ट रनिंग प्रोडक्ट्स हैं या बेस्ट रनिंग सर्विसेज हैं, जो भी है वो आपको सब उसको हाईलाइट करना है, उसको याद करना है, उसको समझना है, ओके। देन रिहर्सिंग, अब रिहर्सिंग करने के लिए यहाँ पे पॉइंट्स दिए हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, बट आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन इट टू यू इन माय ओन वर्ड्स, जो मैं स्टूडेंट्स को करवाता हूँ व्हेन इट इज देयर इन ओरिजिनल 1-to-1 वर्कशॉप। जब 1-to-1 वर्कशॉप हम करते हैं, मतलब के फिजिकल वर्कशॉप, तो मैं उसमें करके बताता हूँ। रिहर्स करना चाहिए, आप सबसे पहले क्या करिए, जो सेट ऑफ क्वेश्चंस आपने बनाए हैं कि कंपनी कितनी पुरानी है एंड ऑल, और कुछ क्वेश्चंस होते हैं, बेसिक क्वेश्चंस होते हैं जो रिक्रूटर आपसे पूछते ही पूछते हैं, जैसे कि टेल मी समथिंग अबाउट योरसेल्फ, फर्स्ट क्वेश्चन होता है, नॉट टेल मी समथिंग अबाउट योरसेल्फ और डिस्क्राइब योरसेल्फ, ये अगर क्वेश्चन आता है तो आपको ये बताना है कि व्हाट यू आर, योर नेम इज सो एंड सो, यू हैव डन दिस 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 दिस, आपके अचीवमेंट्स क्या थे, आपकी स्ट्रेंथ्स क्या है, और आप इस कंपनी को किस तरह से बेनिफिट देना चाहते हो, ये आपको दो लाइन में आपको बताना है। अब क्या होता है ना, बहुत सारे लोगों को इंग्लिश आती है, कई सारे लोगों को इंग्लिश नहीं आती है, जिनको आती है वो भी फंबल मारते हैं कई बार, तो इसको बहुत अच्छी से मतलब रिहर्स कर लो, क्योंकि आप जब किसी के सामने जाते हो प्रेजेंट करने के लिए तो हम थोड़े से नर्वस हो जाते हैं एट फर्स्ट इंस्टेंसेस, तो उसको रिहर्स करिए। अब रिहर्स करने का सबसे बेस्ट तरीका क्या है, गो अपोजिट टू अ मिरर, अकेले में मिरर के सामने जो है तो प्रैक्टिस करिए, मिरर के सामने जब आप प्रैक्टिस करोगे, अपने एक्सप्रेशंस देखो, अपने वर्ड्स देखो, आजकल मोबाइल अवेलेबल है, बहुत बढ़िया चीज़ है, मोबाइल को सामने रख दो, रिहर्स करो और देखो कि आपके क्या फ्लॉज आ रहे हैं, रिकॉर्ड करके आपको खुद समझ में आ जाएगा कि कहाँ कहाँ आपके जो है तो टेक्निकल प्रॉब्लम्स है, उसको करेक्ट करो, वापस से करो। जब आपको लगता है कि आपने अच्छा रिहर्स किया है, देन गो टू योर नियर एंड डियर वंस, लाइक योर फ्रेंड्स, योर फैमिली मेम्बर्स, योर फादर, मदर, एल्डर ब्रदर, सिस्टर, एनी वन होम यू ट्रस्ट, और उनके सामने उनसे फीडबैक भी लो, तो इस तरह से आप जो है तो रिहर्स कर सकते हैं, फाइन। रिसर्च द कंपनी, एज आई हैव मेंशन टू यू, रिसर्च करना है कंपनी की कि कब एस्टैब्लिश हुई थी, उसके अलावा जितनी भी उसकी पॉसिबल इंफॉर्मेशन है, ये आजकल बहुत जगह से मिल जाएगी आपको, गूगल बाबा इज देयर, आप गूगल में डालिए, कंपनी का नाम सर्च करिए, आपको उसका लोकेशन, उसकी सारी चीजें, वेबसाइट, ऑल दोज थिंग्स यू विल कम टू नो, और गूगल में जब आप डालते हो ना, तो आप वेबसाइट पे जाकर तो उसकी इन्फॉर्मेशन निकालोगे ही, साथ में एक और एक काम करिए, गूगल में टाइप, जैसे कि सपोज एक कोई कंपनी का नाम है एप्पल, सपोज हम लेते हैं एप्पल का आपने नाम डाला, अब आपने जो है तो उसको गूगल में, आप उसकी वेबसाइट पे भी चलेगी, बट बिफोर गोइंग टू वेबसाइट एज वेल, उसके ऊपर भी स्टडी करिए, बट एक बटन होता है इमेजेस, मैप, और वहाँ पे न्यूज़ होता है, वो न्यूज़ को क्लिक करो, ठीक है, गूगल में ही, गूगल के ही पेज पे,
तो आपको उसकी न्यूज मिल जाएगी, एप्पल की न्यूज, तो आपको करंट न्यूज भी पता चल जाएगी कि एप्पल अब क्या क्या कर रहा है, अपना कौन सा कोलैबोरेशन एक्सपांड कर रहा है, आगे वो क्या क्या करना चाहता है। ये इन्फॉर्मेशन अगर आपके पास में है और आप इसको सही तरीके से अगर रिप्रेजेंट करते हो अपने इंटरव्यू में, देन द इंटरव्यूअर विल यू नो गोइंग टू गेट वेरीली इम्प्रेस्ड विथ यू, ओके, बिकॉज ही विल अंडरस्टैंड कि यू आर गोइंग टू डू समथिंग फॉर द कंपनी एंड यू आर द मोस्ट डिजायर्ड पर्सन फॉर द कंपनी, ओके। तो ये सारी चीजें आपको करनी है और कंपनी के बारे में जितने लोगों से बात कर सकते हो सारी चीजें निकालिए। नेक्स्ट अनदर पॉइंट, जब आप प्रिपेयर, देखो अभी हम प्रिपरेशन कर रहे हैं इंटरव्यू के लिए, अभी तक हम इंटरव्यू में पहुंचे नहीं है, करंटली वी आर जस्ट प्रिपेयरिंग। पहला है रिहर्स, दूसरा है रिसर्च द कंपनी, रिहर्स योर ओन सेल्फ, रिसर्च द कंपनी, रिसर्च द पोजिशन, देन ड्रेसिंग फॉर द इंटरव्यू। अब ड्रेसिंग करना मतलब पहन के आपको रखना नहीं है कपड़े, पहले आपको तैयार कर लेना अपने आप, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो पिक्चर में, ये पिक्चर देख के आपको लगेगा ये कोई बहुत ही वैग्यू पिक्चर है, जो कोई फैशन फिएस्टा या कुछ यू नो उस टाइप के लोग हैं, उनके कपड़े ऐसे होते हैं यू नो काइंड ऑफ रॉक स्टार्स एंड ऑल। हमको इस टाइप के कपड़े बिल्कुल नहीं पहनना चाहिए, कपड़े सोबर होना चाहिए, टू द पॉइंट होना चाहिए, किस तरह से होना चाहिए। फॉर मैंस ऑलवेज रिमेंबर व्हाइट शर्ट एंड ब्लैक ट्राउजर्स with a beautiful tie is the all time all season authentic and most acceptable dress code for an interview, always remember। और आपको लगता है कि white shirt बहुत common है, तो white के अलावा आप sky blue जो shirt होता है वो पहन सकते हो, but बहुत ज़्यादा dark color पहन के नहीं जाना है। never go by wearing a you know checks shirt, बिकॉज आई नो बंगाल में बंगाल चेक्स आता है, उसका शर्ट्स का एक टाइप है, बट वो चेक्स बिल्कुल नहीं पहनना है आपको। बंगाल स्ट्रिप्स भी आती है, बंगाल स्ट्रिप्स भी आती है, शर्ट्स की एक टाइप है स्ट्रिप्स की, वो बंगाल स्ट्रिप शर्ट्स भी नहीं पहननी है। वाई? बिकॉज उसके अंदर मल्टीपल कलर्स होते हैं। स्ट्रिप शर्ट्स पहननी है तो बहुत बारीक स्ट्रिप्स की होती है, जो वन होती है, जैसे कि वाइट के ऊपर में ब्लू स्ट्रिप्स होती है, या वाइट के ऊपर में ब्लैक स्ट्रिप्स होती है, वाइट के ऊपर में ब्राउन स्ट्रिप्स होती है, वैसे पहन सकते हैं, बट इसके अलावा नहीं पहनना। But try to be more in a plain shirt, white or sky blue. Trouser पहनिए, trouser आजकल मैं और इसके ऊपर मैं emphasis करना चाहूँगा, क्योंकि ये आपका interview में जब जा रहे हो आप, आपके बाहर के appearance से ही आपको लोग जानेंगे, ठीक है, कि आप कैसे हो। आजकल की जो trousers होती है वो बड़ी ही fit आजकल आ रही है, ankle length trousers आती है, fit आती है, और वो narrow होती जाती है नीचे से, ऐसे trousers avoid करो, ठीक है। फॉर्मल ट्राउजर्स सिला के आप पहनते हो तो और भी अच्छा है, या फिर जो है तो चीनोज भी आप ले सकते हो, ब्लैक चीनोज लो, उसके ऊपर में लाइट स्काई ब्लू कलर का शर्ट पहनो। ब्लैक बेल्ट चाहिए और ब्लैक ही शूज चाहिए, ओके, शूज भी ब्लैक पहनिए और बेल्ट भी ब्लैक लगाइए। नेवर गो फॉर स्नीकर्स और सम अदर काइंड ऑफ शूज, लोफर्स भी नहीं पहनने हैं, फॉर्मल शूज पहनिए। अगर आप लेस वाले शूज पहनते हो, लेस बांधने वाले शूज, बहुत अच्छा है। अदर अगर वो नहीं भी पहनते हो तो जो फुल कवर करते हैं ना स्लिप ऑन शूज, तो वो भी आप पहन सकते हो, वो भी बहुत अच्छे लगते हैं। और जिस कलर का आपका शूज है ब्लैक कलर का, उसी को कॉम्प्लीमेंट देता हुआ बेल्ट पहनिए। टाई आपके शर्ट और आपके ट्राउजर को कॉम्प्लीमेंट देना चाहिए, स्पेसिफिकली आपके शर्ट को। शर्ट आपका लाइट बैकग्राउंड में है तो आप डार्क कलर की टाई पहन सकते हो, द वन यू कैन सी ओवर हियर, ओके। ये ड्रेसिंग सेंस जो है ना, मैं आपको और भी चीज बता रहा हूँ ड्रेसिंग के बारे में, ये पहनना है, इस तरह से पहनना है, कपड़े आपके क्लीन होने चाहिए, उसके ऊपर कोई दाग नहीं होना चाहिए, उसके ऊपर में रिंकल्स नहीं होना चाहिए, बेस्ट आयरन क्लोथ्स होने चाहिए, ओके। देन इसके अलावा आप अपर जेब, अब आप कोट तो पहनोगे नहीं बंगाल में, आई नो वेस्ट बंगाल में वैसे ही काफी गर्मी होती है, ओके। ऑलवेज पुट अ पेन, अ गुड काइंड ऑफ अ पेन, वो हम लोग जो यूज करते हैं, मैं भी यूज करता हूँ सेलो ग्रिपर वगैरह, ये पेन हम यूजुअल काम के लिए यूज करते हैं, पेपर लिखने के लिए या जो दूसरा एडमिनिस्ट्रेटिव काम होता है उसके लिए यूज करते हैं। बट जो 10 रुपए का 15 रुपए का कुछ जेटर वाला पेन आता है, अगर आप वो जेब में लगाओगे तो वो बेटर लगेगा, ठीक है, टच बटन वाला। और जेब में, ऊपर की जेब में सिर्फ वही एक चीज रखिए आप, अदरवाइज कई लोगों की जो है तो आदत होती है वो जेब के अंदर है ना ऊपर में दे पुट वेरियस काइंड ऑफ थिंग्स, लाइक मनी भी ऊपर ही रखते हैं, आईडी कार्ड भी रखते हैं, उसके साथ में कुछ पेपर रखते हैं। नेवर डू ऑल दोस थिंग्स, ऊपर का पॉकेट खाली रखिए, सिर्फ एक पेन रखिए जो प्रोमिनेंटली दिखे आपको,
चश्मा लगाते हो, चश्मे के ऊपर में दाग मत लगने दो, हाथ के स्टेन, स्वेटिंग या पसीने के स्टेन मत लगने दो, उसको क्लीन करके पहनिए. ओके, शूज पॉलिश रखिए, बेल्ट भी अगर थोड़ा सा खराब लग रहा है उसको भी पॉलिश करके रखिए. ये सब चीजें आपको करनी है. घड़ी आप लगा रहे हो, घड़ी अगर आपका शूज और बेल्ट ब्लैक ही पहनना चाहिए, ब्राउन ना पहने तो ज्यादा बेटर है, तो आप जो है तो सादी घड़ी पहनिए, चेन वाली घड़ी पहनने की जरूरत नहीं है. कई सारी घड़ी जो चेन वाली आती है जो बार बार हलती है, हैवी होती है, सादी जो लेदर बेल्ट वाली घड़ी आती है या जो भी पीयू बेल्ट वाली घड़ी वो लगाइए, ब्लैक बेल्ट हो बहुत अच्छा है, इस तरह से आप जाइए. ओके, ये हो गया आपका अटायर. आपके साथ में क्या चीज रहना चाहिए वो पहले से लगाइए, आपके सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट. ओके, सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आपके पास होने चाहिए, लाइक आपका 10th से लेकर आपका पोस्ट ग्रेजुएशन तक का सर्टिफिकेट. आपने कहीं कॉन्फ्रेंस अटेंड की है, कोई वेबिनार अटेंड किया है, कोई जो भी अटेंड किया उसके सर्टिफिकेट से वो रखिए, स्पोर्ट्स के कोई सर्टिफिकेट है वो रखिए, और भी कोई अचीवमेंट्स के सर्टिफिकेट है वो रखिए. और इन सबका एक सेट चाहिए आपको, इन सबका एक फोटोकॉपी या आप जेरोक्स बोलते होंगे उसका सेट आपको रखना है. कम से कम 2 से 3 सेट रखिए, ठीक है. इसी के साथ में आपके 2 से 3 रेज्यूम के सेट भी रखिए. ओके, स्टेपल करके रेज्यूम ऊपर आएगा, उसके बाद में नीचे में जो है तो आपका पोस्ट ग्रेजुएशन या ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट आएगा, उसके बाद में HSC का आएगा, उसके बाद में SSC का आएगा, उसके बाद में अदर अकम्प्लिशमेंट और जो डिप्लोमा या सर्टिफिकेशन कोर्सेज किए हैं वो आएंगे. इस तरह से आपका पूरा काम होगा, क्लियर. और इसको एक अच्छे से नाइस फोल्डर में रखिए. ओके, और वो नाइस फोल्डर को डू नॉट कैरी इट इन अ कैरी बैग. कैरी बैग होता है ना प्लास्टिक का या कपड़े का, हम जो बाजार जाते हैं कुछ सामान लाते हैं उसमें प्लीज मत रखिए, एक बैग में रखिए, वो ज्यादा बेटर होता है, ठीक है. या हाथ में वैसे ही पकड़ के लेके जाइए और एलिगेंट दिखता है. और उसके साथ में आप चाहो तो कोई एक मैगजीन या कोई एक चीज रख सकते हो पढ़ने के लिए, जो कि आपको बेनिफिट दे आपके जॉब के लिए, ऐसी कोई चीज पढ़ने के लिए आप साथ में रख सकते हैं, क्लियर. सो दिस इज अबाउट ड्रेसिंग, और मैंने बाकी की भी छोटी छोटी बातें आपको थोड़ी बता दी है. ओके, उसके अलावा ग्रूमिंग में और भी चीजें हैं. दिस इज फॉर गर्ल्स ग्रूमिंग, तो आई डोंट फील कि यहाँ पे गर्ल्स मौजूद है, अदरवाइज हम उनको इस्लामिक एतबार से भी ग्रूमिंग बताते हैं, बट आई डोंट फील कि है यहाँ पे है, कई है, गर्ल्स है जी, माशाल्लाह. तो वो सारी बहनों से मैं बताना चाहूंगा, यहाँ पे जो फोटो लगाया ना, क्योंकि मैं बहुत सारे मेरे कॉर्पोरेट्स में भी मैं ये सेशन देता हूँ और बहुत सारे अदर कॉलेजेस में भी देता हूँ, बट हमारी यहाँ की बच्चियाँ या हमारे इंडिया में भी सभी बच्चियाँ डिस्पाइट ऑफ एनी कास्ट एंड क्रीड, वो लोग इस तरह के कपड़े नहीं पहनते कोई भी कास्ट के हमारे यहाँ. ये फॉरेनर कल्चर जो होता है आजकल आया है कॉल सेंटर्स में और उसमें, वहाँ पे इस तरह के कपड़े चलते हैं, बाकी मेजोरिटी ऑफ द पीपल डोंट वेयर दिस काइंड ऑफ क्लोथ्स. तो हमारे यहाँ जो क्लोथ्स पहनती हैं लड़कियाँ, उनके लिए कुछ टिप्स हैं, वो भी लिख लें. सबसे पहले तो हमको अगर आप बुरखा पहनती हो तो बुरखा पहनिए बुरखा, लेकिन आजकल बहुत सारे अबाया बुरखा आ रहे हैं जो कि बहुत चमक धमक वाले होते हैं, वैसा ना पहने तो बहुत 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 मेहरबानी होगी, वो पहनने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है. ओके, ब्लैक या बेज या जो है तो आपका क्रीम कलर का या जो है तो स्काई ब्लू कलर का बुरखा पहन सकते हो. जैकेट वाले बुरखे आते हैं वो पहन सकते हो, चलेगा. आप अपना स्कार्फ बांध लो वो चलेगा. अगर आप बुरखा नहीं पहन रहे हो तो जो है तो आपके कपड़े कैसे होने चाहिए, शलवार सूट आप पहनते हैं पहनिए, प्रिंटेड मटेरियल में सोबर कपड़ा पहनिए, कॉटन का ड्रेस पहनिए. ओके, और उसके ऊपर में ज्यादा चमक धमक वाली चीजें, वो टिकलियां डायमंड्स झूमर जो लगे होते हैं वैसा वाला कपड़ा ना पहने आप. ओके, देन बैंगल्स, बहुत ज्यादा बैंगल पहनने की जरूरत नहीं है, आप एक कड़ा या आप जो है तो 2 कड़ा एक एक कड़ा एक हाथ में पहन सकते हैं, एक ब्यूटीफुल वॉच पहन सकते हैं. ज्वेलरी ज्यादा ना पहने, एक चेन पहन सकते हैं आप गले में, पेंडेंट उसके अंदर छोटा सा हो चल जाएगा, छोटे वाले इयररिंग्स पहनो चलेगा, ठीक है, उससे ज्यादा ज्वेलरी पहनने की कोई जरूरत नहीं है. फाइन, आपके फुटवेयर, फुटवेयर में आप जो है तो सादी बाटा की जैसी चप्पल आती है या सैंडल आती है या आजकल जो है तो शूज होते हैं गर्ल्स के भी, वो पहनेंगे तो ज्यादा बेटर है. ओके, इंस्पाइट ऑफ वियरिंग अदर काइंड ऑफ यू नो हील्स एंड ऑल, वो ना पहने तो ज्यादा बेटर है. फाइन, और आपके हेयर ग्रूम होना चाहिए, ज्यादा आपके नेल्स में मतलब मेकअप वगैरह ना हो, आपके चेहरे पर भी मेकअप ना हो, मिनिमम मेकअप हो वो ज्यादा बेटर है, क्लियर. एंड फॉर बोथ बॉयज एंड गर्ल्स, थोड़ा सा परफ्यूम लगाना इज ऑलवेज गुड, इतर या परफ्यूम लगाना इज ऑलवेज गुड, बट बहुत सारा रब नहीं करना है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को हम देखते हैं जब वो आते हैं इंटरव्यू में, या हम मॉक इंटरव्यू भी लेते हैं या ऐसे भी इंटरव्यू के लिए मुझे बुलाया जाता है लेने के लिए बच्चों का, तो वो बहुत है ना बहुत ज्यादा हैवी
कलोन या हैवी जो है तो इतर या ये सब मल लेते हैं, डोंट डू इट। थोड़ा सा लगाइए ताकि आपके पास में जो बंदा बैठा है उसको हल्के दूर से महक आए, दैट्स इट, फाइन। और अपने फुटवेयर पे भी ध्यान रखें, इस पे भी ध्यान रखें, क्लियर। एंड गर्ल्स को मैं चांस दूंगा कि वो और भी चीजें मुझसे पूछ सकें। सर बोलना आपने उनको कि लास्ट में वो मुझसे पूछ सकती है कुछ क्वेश्चन, फाइन। नेक्स्ट नाउ कम्स कि आपका ड्रेसिंग हो गया, आपने कपड़े प्रिपेयर किए हैं, अभी पहने नहीं है, आपने क्या किए, कपड़े प्रिपेयर कर लिए हैं इंटरव्यू में जाने के लिए। अब टाइम मैनेजमेंट पर आते हैं। टाइम मैनेजमेंट देखिए, मैं आपको पर्सनैलिटी डेवलपमेंट भी कवर कर रहा हूँ, मैं आपका कम्युनिकेशन भी कवर कर रहा हूँ, मैं आपका ड्रेसिंग सेंस, ईच एंड एवरीथिंग, बॉडी लैंग्वेज कवर कर रहा हूँ, टाइम मैनेजमेंट भी कवर कर रहा हूँ, बट टू द पॉइंट ऑफ इंटरव्यू ओनली राइट नाउ। अब टाइम मैनेजमेंट की क्यों जरूरत है, क्योंकि हम लोग बहुत सारा टाइम हमारा कुछ ऐसी चीजों में डालते हैं जिसमें डालने की जरूरत नहीं होती है। तो आइजनहावर मैट्रिक्स हम इसको कहते हैं, आइजनहावर वाज अ जर्नल इन यूएस और वो बाद में उसके प्रेसिडेंट वगैरह भी बने, उन्होंने ये मैट्रिक्स बनाया था। ही वाज अ ट्रेनर लाइक मी, मेरे जैसे तो नहीं, वो बहुत बड़े ट्रेनर थे, बट उन्होंने ये मैट्रिक्स बनाया था एंड इट इज कॉल्ड एज मैनेज। मैनेज करना है आपको उस काम को जो सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी पे आती है, इम्पॉर्टेंट एंड अर्जेंट। देखो हमारी लाइफ में दो ही चीजों पे चीजें मुश्तमिल होती है, प्रायोरिटी पर। प्रायोरिटी हमको उन चीजों को देना चाहिए दोज हु आर इम्पॉर्टेंट एज वेल एज अर्जेंट, इसको प्रायोरिटी देने की जरूरत है, इसको हमको मैनेज करना है। और शॉर्ट टर्म क्राइसिस और प्रॉब्लम्स हो सकती है, ये इसको तभी के तभी खत्म करना है, इसके ऊपर में सारा एम्फेसिस देना है। नेक्स्ट कम्स फोकस करना है हमको ऑन लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजिक गोल्स लाइक इम्पॉर्टेंट बट नॉट अर्जेंट, इंपॉर्टेंट है मगर अर्जेंट नहीं है, ओके। जैसे कि अभी आपके लिए इंपॉर्टेंट और अर्जेंट क्या है, टू एक्वायर द नॉलेज फ्रॉम दिस पर्टिकुलर सेशन। व्हाई इंपॉर्टेंट, बिकॉज ये आपके लाइफ में आपको एक बहुत बड़ा चेंज प्रोवाइड करेगा रेज्यूम राइटिंग के लिए और इंटरव्यू फेस करने के लिए। अर्जेंट इसलिए है क्योंकि अभी मैं आया हूँ, अभी मैं आपसे एक घंटा सवा घंटा बात करूंगा, इसके बाद में ये मैं आपसे बात करने शायद ना आ पाऊँ, कब आऊँ आई डोंट नो, ओके। उसके बाद में आता है फोकस, अभी इंपॉर्टेंट है बट अर्जेंट नहीं है। अभी इंपॉर्टेंट है कि आपको एक कॉल अटेंड करना है जो कि आपके फादर ने किया है, ठीक है, हो सकता है आपकी मदर ने किया है, वो कुछ सामान मंगा रही होगी आपसे, बट अभी वो अर्जेंट नहीं है तो आप उसको फोकस कर सकते हो, ठीक है। अवॉइड कर सकते हो आप कई सारी चीजें, अर्जेंट बट नॉट इम्पॉर्टेंट, ओके। अब अर्जेंट है बट नॉट इम्पॉर्टेंट है क्या है, आपको व्हाट्सएप पे जो है तो मैसेज आ गया, ठीक है, अब वो मैसेज पता नहीं कौन सा है बट इम्पॉर्टेंट नहीं रखता है तो आप इसको अवॉइड कर सकते हो और आप कई सारी चीज को लिमिट कर सकते हो, वो ना तो इम्पॉर्टेंट है ना ही तो अर्जेंट है। जैसे कि आपकी फेसबुक देखना, जैसे कि इंस्टाग्राम देखना, या अपने दोस्त को जो है तो कोई मैसेज भेजना ऐसे ही जोक या कोई तो भी फॉरवर्डेड मैसेजेस एंड ऑल, सो ये सारी चीजें आती है इसमें। अब इसका हमारे सेशन से क्या संबंध है, बिकॉज अराइविंग ऑन टाइम, अब आपने जो है तो कपड़े भी सिलेक्ट कर लिए, आपने जो है तो अपने आप को ग्रूम कर लिया, ग्रूमिंग भी और भी कुछ चीजें हैं, लेट मी टेल यू, नेल्स, बॉयज नेल्स आपके कट होने चाहिए, ओके, हाथ के भी पैर के भी। अब मैं पैर के क्यों कह रहा हूँ, आप तो सॉक्स पहन के जाओगे, हाँ सॉक्स से रिलेटेड एक और एक बात, सॉक्स अगर आपने ब्लैक ट्राउजर पहनी है ब्लैक सॉक्स पहनो, व्हाइट सॉक्स नहीं पहनने हैं, ब्लैक ट्राउजर ब्लैक सॉक्स, सॉक्स ब्राउन ट्राउजर ब्राउन सॉक्स, रिमेंबर इट। देन आप हो सकता है कि कहीं पर आपको शूज और सॉक्स दोनों उतारने पड़े, कुछ कुछ ऑफिसेस का नियम होता है, तो वहां पे आपके पैर के नेल्स बड़े ना हो, ये इस चीज का ध्यान रखें। आप ब्रश बराबर करके जाओ, चेक करो कि आपके मुंह से जो है तो किसी बैड ऑर्डर तो नहीं आ रहा है। उसके अलावा जो है तो आपका अगर आप शेविंग करते हो, क्लीन शेव हो तो क्लीन शेव करके जाओ, कलोन थोड़ा सा लगाओ, क्रीम पाउडर लगा लो, अच्छा है। उसके अलावा जो है तो अगर जो लोग दाढ़ी रखते हैं, दाढ़ी को ट्रिम कर सकते हैं, उसको प्रॉपरली जो है तो उसमें थोड़ा जो है तो हेयर सीरम लगा के, दाढ़ी का हेयर ऑयल आता है, बियर्ड ऑयल आता है, वो लगा के उसको स्ट्रेट कर सकते हैं, थोड़ा सा सेट कर सकते हैं। उसके अलावा आप जो है तो बाल है आपके, बाल जो है तो उसको मिनिमम लेंथ पे रखिए, बड़े बाल भी बहुत सारे लोग रखते हैं इंटरव्यू में, उसको ना करें, बड़े बाल है तो उसको उस तरह से जमा लें तेल या जेल वगैरह पानी वगैरह लगा के, ताकि वो इंटरव्यूअर को बहुत रॉकस्टार टाइप ना लगे, ओके। गर्ल्स के लिए भी सेम थिंग्स आर देयर। देन जितने भी इंटरव्यू के लिए आप जब भी जाओगे, अराइव एटलीस्ट
10 to 15 मिनट बिफोर द टाइम विच वॉज अलॉटेड टू यू. दैट मीन्स अगर आपको जो है तो 9 बजे के का बोला है इंटरव्यू में पहुंचने का 9 AM का, तो आपने 8:45 पे वहां पहुंच जाना चाहिए, मतलब 8:45 तक आपने अंदर ऑफिस के पहुंच जाना चाहिए. अब इसकी तैयारी आपको कब करनी पड़ेगी, पहले एक दिन पहले आपको पता करना पड़ेगा कि यार वो जॉब का इंटरव्यू कहाँ पर है, मेरे घर से या मेरी लोकेशन से वहां पहुंचने के लिए कितना टाइम लगता है, कितनी बस बदलनी पड़ती है, क्या मेट्रो चेंज करनी पड़ती है, या लोकल में जाना पड़ता है, या टैक्सी लेनी पड़ती है, या बस लेनी पड़ती है, या पैदल जाना पड़ता है, या बाइक से कितना टाइम लगेगा, ट्रैफिक कितना होगा. कैलकुलेट ऑल दी पॉसिबिलिटीज थिंग्स और ट्राई टू रीच मोर यू नो मोस्टली बिफोर द टाइम. आप आधा घंटा पहले भी पहुंच सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एक डेढ़ घंटा पहले पहुंचने के कोई मतलब नहीं है. एंड नेवर गो ऑन टाइम और ऑफ टाइम, मतलब के 9 बजे एग्जैक्ट या 9 बजे के से 5 मिनट होने पर भी जाना नहीं है, उससे पहले ही पहुंचना है. और ये काम आप तभी कर सकोगे जब आप प्रायोरिटी सेट करोगे. ओके, इसीलिए मैंने आपको टाइम मैनेजमेंट बताया. नेक्स्ट इज टाइप ऑफ इंटरव्यूज. आई एम जस्ट गोइंग टू शो यू द टाइप्स ऑफ इंटरव्यू एंड देन वी आर गोइंग टू डिस्कस द वन टाइप ऑफ इंटरव्यू विच इज मोर प्रोमिनेंट. बिहेवियरल इंटरव्यू होते हैं, स्ट्रेस इंटरव्यू होते हैं, फोन इंटरव्यू होते हैं, टेक्निकल इंटरव्यू होते हैं, ग्रुप इंटरव्यू होते हैं, पैनल इंटरव्यू होते हैं, रोल प्लेज होते हैं, ये सारी चीजें होती है. बट यूजुअली जो है ना, इसमें से जो आपके काम का है दैट इज ओनली दी पर्सनल इंटरव्यू. और ये जो पर्सनल इंटरव्यू होता है ये 1-to-1 होता है, फेस टू फेस इंटरव्यू होता है. इसमें जो इंटरव्यूअर होता है ये आपका रिज्यूम लेके बैठता है, आपके सारे क्रेडेंशियल लेकर बैठते हैं और वो आपसे 1-to-1 क्वेश्चन करते हैं. ओके, और ये इंटरव्यू ज्यादा होते हैं मैक्सिमम जॉब्स के लिए, तो इसके लिए हमको तैयार होना है. और इसमें आपका वर्बल रिस्पॉन्स ज्यादा चेक किया जाता है. बॉडी लैंग्वेज, व्हाई वी आर टॉकिंग अबाउट बॉडी लैंग्वेज, बिकॉज वंस यू आर गोइंग टू एंटर टू द इंटरव्यूअर्स चेंबर, वहां पर आपको बॉडी लैंग्वेज का बहुत ज्यादा जरूरत है. ओके, व्हाई, बिकॉज जब आप वहां पर जाओगे तो अभी क्या होता है ना, पहले ये होता था कि जब वो इंटरव्यूअर का कैबिन जिस तरह से खोलता था और मे आई कम सर, अभी बहुत सारे बच्चे बोलते हैं माय कम सर इज नॉट अ वर्ड, इट्स मे आई कम सर, मे आई एंटर सर, मे आई गेट इन सर, ये वर्ड्स यूज करते हैं. अब ये वहां से जो है ना शुरू होता था इंटरव्यूअर का आपको चेक करना, एग्जामिन करना. बट नाउ ये चीज चेंज हो चुकी है, ये चीज बहुत ज्यादा चेंज हो चुकी है. अब इंटरव्यू जो है तो जिस तरह से आपने कंपनी का रिसर्च किया है उस तरह से कंपनी भी कई बार कैंडिडेट्स का रिसर्च करती है. फाइन, अब वो किस तरह से करती है रिसर्च? सर आवाज आ रही है ना मेरी? जी हाँ. ओके, थैंक यू. अब नाउ ये किस तरह से रिसर्च होती है कि आपका फेसबुक प्रोफाइल होता है, आपका जो है तो इंस्टाग्राम प्रोफाइल होता है. कई बार एचआर मैनेजर्स, क्योंकि ये इनके पास में टीम होती है एचआर एग्जीक्यूटिव्स की, ये उनको चेक करने लगाते हैं कि देखो भाई ये बंदा कैसा है, ये क्या क्या इसकी पॉलिटिकल आइडियोलॉजी है, इसका क्या कनेक्शन है, क्या है, इसके पोस्ट कैसे करता है, ये वो. तो ये सारी चीजें डिलीट करिए अपने अकाउंट से, हो सके तो अपना अकाउंट ही डिलीट कर दो, नया अकाउंट बनाओ, सोबर अकाउंट बनाओ, ठीक है. और ज्यादातर लिंक्डइन अकाउंट पे कॉन्सेंट्रेट करो, क्योंकि ये आपकी प्रोफेशनल ग्रोथ और करियर ग्रोथ के लिए काम में आएगा. और उसमें भी कोई इधर उधर की आइडियोलॉजी नहीं, उसमें प्रोग्रेस बताओ अपना, क्लियर. बॉडी लैंग्वेज इज समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज आपका जो कम्युनिकेशन होता है, इट इज ओनली 7% ऑफ योर वर्बल कम्युनिकेशन विच गोज थ्रू वर्ड्स. जो वर्ड्स के थ्रू जो कम्युनिकेशन जाता है ना, वो खाली 7% होता है, 7% होता है. एंड दिस इज नॉट वॉट आई एम सेइंग, आई हैव लर्नड इट थ्रू वेरियस एक्सपीरियंसेस, और ये जो है तो कई सारी जगह पर रिसर्च में भी आ चुका है. 7% सिर्फ वर्ड होते हैं, 93% जो कम्युनिकेशन होता है इट इज थ्रू योर पोस्चर, आप किस तरह से खड़े हो, योर जेस्चर, आप किस तरह से अपने फेशियल एक्सप्रेशन बना रहे हो या हाथ इधर उधर हिला रहे हो, देन योर बॉडी लैंग्वेज, कि आप किस तरह से बैठ रहे हो, उठ रहे हो, आप मतलब कैसे बैठे हो, कैसे नहीं बैठे हो, ये सारी चीजें जो है तो वो होती है बॉडी लैंग्वेज. आप हैंडशेक कैसा करते हो, दिस इज ऑल्सो बॉडी लैंग्वेज. आपका आई कॉन्टेक्ट कैसा है, दिस इज ऑल्सो बॉडी लैंग्वेज. ओके, आप जो है तो जवाब देते वक्त आपका मतलब आप हेड नीचे रखते हो, ऊपर रखते हो,
आप जो है तो आपकी वॉइस जो है तो फ्लम्बल मारती है, फंबल मारती है, या आप स्ट्रेट जो है तो जवाब देते हो, यस सर आई नो दिस, नो सर आई डोंट नो दिस, कॉन्फिडेंस आपका झलकता है. सो बॉडी लैंग्वेज प्लेज अ वेरी वाइटल रोल. देन कम्स बॉडी लैंग्वेज में आप देखो, गुड आई कॉन्टैक्ट होना चाहिए, स्माइलिंग फेस होना चाहिए, ओपन बॉडी लैंग्वेज होता है ये. डोंट स्लाउच, स्लाउच मतलब कि बहुत आराम से ऐसे आड़े टेढ़े होके मत बैठो. डोंट बी टू एरेक्ट, बहुत ज्यादा तन के मत बैठो, एकदम ऐसे ढीले मत बैठो और एकदम ऐसे तन के मत बैठो. बी रिलैक्स, बी इन अ रिलैक्स पोजिशन. मेक श्योर योर आईज स्पार्कल. ओके, अब यहाँ पे ये फोटो आप लोग देख रहे हो, आप खुद ही बताइए कि इसमें से सबसे ज्यादा कौन लिए है सर्कल बनाया हुआ, ताकि आपको आइडेंटिफाई करने में इजी हो और आप उसी के ऊपर कॉन्सेंट्रेट करो. देखो यहाँ भी एक ट्रिक होती है, मैंने आप लोगों के साथ प्ले करी और मैंने अपना एक्सपीरियंस आज का ले लिया. ओके, नाउ अंडरस्टैंड दिस थिंग कि यहाँ पे जितने लोग हैं ना, इनका सबका बॉडी लैंग्वेज बहुत अलग अलग है. जैसे आप यहाँ पे जो येलो कलर की फाइल पकड़ के जो लेडी बैठी है कॉर्नर पे, उसके बाद वाला बंदा देखोगे तो वो बहुत ज्यादा आपको जो है ना नर्वस लगेगा. क्यों? क्योंकि उसने अपने हाथ मोड़ रखे हैं, वो जो है तो पैर भी फोल्ड कर दिए, मतलब वो जो है तो कुछ चीज छुपा रहा है. उसके बाद की वाली जो बंदी है वो बड़ी कंफ्यूज्ड है. देन नेक्स्ट वन ये अभी आएगी सर, तो वो बराबर, वो भी उसका भी बिहेवियर बराबर नहीं है. जो लास्ट में कॉर्नर पे बंदा बैठा है, जो पैर अपने पैर के ऊपर करके बैठा है, ये जो बंदा है, ये बंदा दिस फेलो इज समवन कि वो अपने आप में ही खोया हुआ है, मतलब वो अपने ही कुछ थॉट्स में है. अब हो सकता है उसका प्रीवियस इंटरव्यू अच्छा नहीं गया होगा, या उसको ये इंटरव्यू कैसे होगा, मगर वो अपने ही थॉट्स में खोया हुआ है. हो सकता है कुछ वो घर की परेशानी लेकर आया होगा, ये बॉडी लैंग्वेजेस बताती है. दो लेडीज आजू बाजू बैठी है, वन इज सर्कल, वो कॉन्फिडेंट लग रही है. क्यों? क्योंकि उसके बैठने का स्टाइल, उसके फेशियल एक्सप्रेशन, उसका ग्रूमिंग सेंस, उसकी फाइल पकड़ने का तरीका. उसके जस्ट जो बाजू में बंदी बैठी है वो भी कॉन्फिडेंट है, बट शी इज ओवर कॉन्फिडेंट एंड उसके चेहरे से जेलेसी दिख रही है. क्यों? क्योंकि वो सामने वाले का रेज्यूम देख रही है और उसको लग रहा है कि ये जो बंदी है ये शायद मेरा बहुत बड़ा कॉम्पिटिशन है. ओके, तो ये हुआ इसकी बात. Now enjoy the another video. Now comes communication. Okay, तो ये जो communication होता है, ये अपना जो matching करना है आपको अपना communication style towards the interviewer. अब communication का सबसे basic rule, पहला rule is 70% listening, 30% talking. This is what the first rule is of communication is. ओके, मतलब एम्पैथी रखनी है, सामने वाले का बात ज्यादा सुनिए, अपनी बात कम कहिए. लिसनिंग, अब दो वर्ड है, हियरिंग और लिसनिंग. कई लोग हियरिंग और लिसनिंग को एक जैसा समझते हैं, बट हियरिंग इज ओनली सुनना, लिसनिंग इज उसका क्रक्स समझना, अंडरस्टैंड करना. तो लिसनिंग कैपेसिटी हमारी ज्यादा होना चाहिए. लिसन केयरफुली टू द इंटरव्यूअर्स क्वेश्चन, अवॉइड इंटरप्टिंग द इंटरव्यूअर. जैसे वो बीच में कुछ पूछ रहा है, आप बीच में जवाब देना शुरू कर दे, नो, नेवर. लेट हिम और हर कंप्लीट हिज और हर क्वेश्चंस फर्स्ट. ओके, एंड ट्राई नॉट टू यूज जार्गॉन्स इन योर आंसर्स और क्वेश्चंस. जो होते हैं ना जार्गॉन्स होते हैं, कुछ स्पेशल वर्ड्स होते हैं, वो उसको यूज मत करो, सिंपल लैंग्वेज रखो और सिंपली जवाब दीजिए. सो दिस इज वॉट अबाउट कम्युनिकेशन. नाउ इंटरव्यू कम्युनिकेशन स्किल्स में सबसे पहले जो होती है अ गुड हैंडशेक, उसको हम मैन हैंडशेक कहते हैं. गुड हैंडशेक, फर्म हैंडशेक होना चाहिए. और जनरली अगर वो बंदा जो है वो भी मेल है और आप भी मेल हो, या वो भी फीमेल है और आप भी फीमेल हो, तो अच्छा फर्म हैंडशेक रखो. अब कई बार क्या होता है कि कई फीमेल इंटरव्यूअर होती है, वो हाथ मिलाना पसंद नहीं करती है, तो उनसे अवॉइड करो, उनको हाथ दो मत ज्यादा, सामने से खुद हाथ मत दो. अगर वो हाथ देते हैं तो हल्का सा हाथ मिलाओ और छोड़ दो, ठीक है. देन प्रोनाउंस द इंटरव्यूअर्स नेम प्रॉपरली, बिकॉज कई सारे लोग होते हैं कि इंटरव्यूअर जो है उनका नाम पता होता है उनको, पहले ही उनके साथ में चला जाता है मेल में, बट अभी वो शर्मा है वो शर्मा प्रोनाउंस करेगा, या राहिल है उसको राहुल प्रोनाउंस करेगा. तो इट इज अ वेरी ऑकवर्ड सिचुएशन, प्रॉपरली प्रोनाउंस करो. गेट द इंटरव्यूअर टू डू अ लॉट ऑफ द टॉकिंग. जैसे मैंने बताया कि जो इंटरव्यूअर है उनको ज्यादा बात करने दो, आप सिर्फ उनके जवाब दो अगर आते हैं तो, नहीं आते हैं तो से सिंपली नो सर. डोंट ट्राई टू यू नो
बिकम ओवर कॉन्फिडेंट और उनको झूठ मत बोलो. और मेन जो है तो आई कॉन्टेक्ट रखो, शो एंथुजियाज्म मगर बहुत ज्यादा एंथुजियाज्म मत बताओ, ठीक है. और आपका जो पोस्चर है, पोस्चर मतलब कि आप जिस तरह से खड़े रहते हो या जिस तरह से बैठते हो, उन पोस्चर को कॉन्फिडेंट रखो और उसको बहुत ज्यादा ओवर कॉन्फिडेंट भी मत रखो. सो दिस इज द थिंग. देन डीलिंग विद नर्व्स. अब नर्व्स में यह बोलना चाहता हूँ कि नर्वसनेस होती है, हर किसी को नर्वसनेस होती है. एवरी पर्सन इज अ प्रे टू नर्वसनेस, इसका शिकार होता है. तो ये इससे डील करने के लिए सबसे बेस्ट तरीका ये है कि जब आप इंटरव्यू के लिए काम कर रहे हो, मैंने जैसे बताया, रिसर्च द कंपनी, रिहर्स द कंपनी, ऑलवेज अंडरस्टैंड. मैं इसके लिए आगे भी कुछ चीज़ें बताऊंगा आपको कि नेवर एवर कंसिडर योर सेल्फ लैक और यू नो वीक. कभी भी अपने आप को समझना नहीं चाहिए. दूसरी चीज़ के मोटिवेशन शुड कम फ्रॉम योर ओन साइड. ओके, ऊपर वाले को याद करिए, अल्लाह को, ईश्वर को, गॉड को आप याद करिए. और ये समझ लीजिए कि ये इंटरव्यू आपकी जिंदगी का फर्स्ट हो सकता है, लास्ट नहीं है, ठीक है. और फेलियर्स आर जस्ट द पार्ट ऑफ लाइफ, नॉट द हार्ट ऑफ लाइफ. फेलियर होना बहुत ज़रूरी है. हमारी सिचुएशन ये हो गई है ना आजकल, ये पिछले 20 सालों से, स्पेसिफिकली 15 साल से मैं इसको ऑब्जर्व कर रहा हूँ कि हमारी सोसाइटी में ये हो गया है कि हमने बच्चों को ऐसा बना दिया है कि फेलियर से वो डरने लगे. Why to fear from the failure? Failure teaches us a lot. एक इंटरव्यू में फेल हो गया ना, आपको बहुत सारी चीजें समझने को मिलेगी. We don't want you to get failed in the interview, but होते भी हो तो कोई बात नहीं, आपको कई सारी चीजें सोचने और समझने को मिलेगी. आप उसको ग्रूम कर सकते हो, ठीक है. ऐसी चीजें जो आपके साथ में रहने वाले दोस्तों ने या आपके साथ में रहने वाले आपके नियर एंड डियर वंस ने कभी आपको बताई नहीं होगी, क्योंकि वो है ना, वो आपकी अच्छाइयाँ बताते हैं, वो आपकी बुराइयाँ नहीं बताते हैं, आपके फ्लॉज, आपकी वीकनेसेस नहीं बताते हैं. वो आपको एक इंटरव्यूअर बताएगा, वो आपको इंटरव्यूअर बताएगा, तो उसको पॉजिटिव मैनर में लो. क्रिटिसिज्म शुड बी देयर, और वो क्रिटिसिज्म को पॉजिटिव मैनर में लो और उसको ग्रूम करो, ठीक. अगर आपको लगता है कि आप नर्वस हो रहे हो तो अपोलोजाइज करो, कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है. और उसके बाद में जो है तो एक ग्लास पानी मांगो, थोड़ा सा आराम से बैठो, रिलैक्स करो, आस्क फॉर अ कपल ऑफ मिनट्स रिलैक्सेशन फ्रॉम द इंटरव्यू साइड. ग्लास का पानी पियो, उनको पता है कि आप नए हो, आप नर्वस हो सकते हो, और बाद में आराम से बैठ के जो है तो इंटरव्यू दीजिए. क्लोजिंग इंटरव्यू करनी है. आपका इंटरव्यू अच्छा गया हो, बुरा गया हो, चाहे आपको जॉब मिलने वाली हो ना मिलने वाली हो, बट ऑलवेज जो है तो उससे रिलेशन बनाना है आपको इंटरव्यूअर से. हो सकता है इस टाइम नहीं, बट अगले टाइम आपको वो बुलाए और आपको वो जॉब ऑफर करे, तो उनसे जो है तो अच्छा स्माइलिंग फेस लेके जाइए वहां से. And there are tips like ज्यादा friendly नहीं होना है interviewer के साथ, not listening to question carefully, ये बिल्कुल काम ये नहीं करना है. उसके अलावा saying we instead of referring to your own achievement, okay? आपको ज्यादातर we इस्तेमाल नहीं करना है, okay? और उसके बाद में मेकिंग वेरी जनरल स्टेटमेंट्स विथ लैक सब्सटेंसेस, बीइंग ओवर एंथुजियास्टिक. मैं पहले ही बता चुका हूँ आपको कि ज्यादा एंथुजियास्टिक नहीं होना है. और पुअरली प्रिपेयर्ड बिल्कुल नहीं जाना है आपको. स्लाउची मंबलिंग नहीं करना है, स्पीकिंग स्लोली नहीं करना है. उसके अलावा जो है तो नोइंग नथिंग अबाउट द कंपनी टू होम यू आर टॉकिंग टू, तो ये जो है तो आपको ट्रबल में डाल देगा. ओके, क्लियर. सो हियर आई एम एंडिंग दिस सेशन. And now I'm coming back to the point. Stop the session. So should we allow the students for question answer? No, please go ahead, sir. आप लोगों में से जिन लोगों को क्वेश्चन पूछना है तो अपना हैंड रेज कीजिए स्क्रीन में, उसके बाद आपको क्वेश्चन पूछने का मौका मिलेगा. I will allow them first. So I am allowing them first for first Hina Parveen. Hina, you can ask the question. Hina, am I audible?
प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ। वन सेकंड। या सर प्लीज। हेलो। यस सर। फर्स्ट ऑफ ऑल प्लीज फर्स्ट क्वेश्चन लेट मी रीड आउट द क्वेश्चंस देयर देयर सो लेट मी फर्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन सीवी एंड रिज्यूमे। फर्स्ट क्वेश्चन बिटवीन द क्वेश्चन इज CV and resume. See, CV is a curriculum vitae. ये generally उन लोगों के लिए बनता है जो professionally जो है तो काफी strong हो जाते हैं, मतलब strong in the sense उनके पास में जहाँ पे 8-10 साल 12 साल के ऊपर वाला experience होता है और उनके पास में बहुत सारी चीजें होती है curriculum vitae में बताने के लिए। It's a long summary actually, lengthy summary. तो उसके अंदर में वो पूरी चीजें लिखते हैं कि वो एक जॉब में क्या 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 उन्होंने अचीव किया है, एक ही जॉब में उन्होंने कितना कितना काम किया है, उनको क्या रिकॉग्निशन मिले हैं, क्या कैसे हुआ है। उसके अलावा उसके अंदर में उनकी पूरी एजुकेशनल बैकग्राउंड वगैरह होता है, पब्लिकेशंस होते हैं, रिसर्च पब्लिकेशंस होते हैं तो वो भी उसमें डालते हैं, पैटेंट अगर मिला है वो डालते हैं, बुक्स उनकी पब्लिश हुए वो डालते हैं। उसके अलावा उनके बहुत सारे कंपनीज या दूसरी तरफ से अवार्ड्स मिलते हैं वो डालते हैं। जैसे कि मेरा भी अगर ये मेरा तो एक प्रोफाइल एक पेज का मैंने दे रखा है फैसल भाई को, उसमें भी बट मैंने कंसाइज किया है क्योंकि वो प्रोफाइल है, वो इट सर्व्स एज ए विजिटिंग कार्ड, बट उसमें मेरी बहुत सारी चीजें आ जाती है कि मेरे को अवार्ड मिले हैं सब है, मुझे लास्ट ईयर 2 अवार्ड्स मिले थे वो भी मैंने उसमें डाल दिया। तो जब मैं मेरा सीवी बनाऊंगा तो मेरा जो सीवी ऑलरेडी बना हुआ है तो मेरे इसमें बहुत सारी चीजें आती है, तो ये सीवी होता है। और रेज्यूम जो होता है ये एक 1-2 पेजेस डॉक्यूमेंट होता है जिसमें आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन, थोड़ी बहुत स्किल्स और आपने अगर कोई अचीवमेंट्स किए हैं, अकम्पलिशमेंट्स किए हैं तो वो आते हैं। सो दिस इज द डिफरेंस। ये फ्रेशर्स के लिए या 1-2 साल का जिनका जॉब हुआ है, एक्सपीरियंस हुआ है, उन लोगों के लिए रेज्यूम तैयार होता है, बाकी लोगों के लिए सीवी तैयार होता है। होप आई हैव आंसर्ड द क्वेश्चन। या प्लीज नेक्स्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम इब्रा नूर दैट हाउ कैन शी आंसर द क्वेश्चन अबाउट द ट्रिकी क्वेश्चन टेल मी अबाउट योरसेल्फ। Yeah, tell me about yourself. You can answer it in very simple manner. That sir, I have done. My name is so and so. I have done this course in the year this, and I have also done some sort of certification courses. I have been to this place. Now I have shifted to this place, and I am looking forward to work with this company because I have. gone through with various kind of things like the company's sales, the like the company's products and all those things. So I really like to work with this kind of company which is growing, and I want to put my means my strengths to again to for the betterment of the company. So ye is tarah se jo hai to jawab diye jate hain in cheezon pe, और इसकी प्रैक्टिस करिए आप, 2-4 लाइन लिखिए और उसकी बार बार प्रैक्टिस करिए, रिहर्स करिए, जैसे मैंने बताया मिरर के सामने करिए, मोबाइल के सामने करिए, अपने नियर एंड डियर वंस के सामने करिए। यस सर प्लीज नेक्स्ट वन। देयर इज अ क्वेश्चन दैट इज इट टाइम मैंडेटरी और सर विदाउट टाइम एंट्री नहीं हो सकती क्या? क्वेश्चन फ्रॉम सॉरी समझ में नहीं आ रहा है। एम आई ऑडिबल ना? यस हाँ, लेकिन थोड़ा आवाज बराबर नहीं आ रहा है। फिलोस इज आस्किंग दैट विदाउट टाइम एंट्री नहीं हो सकती क्या? इज विदाउट टाइम? टाइम विदाउट टाइम, हाँ विदाउट टाइम भी आप इंटरव्यू के लिए जा सकते हो, बट टाई लगाने में आई डोंट फील देयर इज एनी काइंड ऑफ हार्म, क्योंकि आप जितना आपको टाई लगा के जाना है, देखो आप वो एक दिन इंटरव्यू के लिए तैयार होके जा रहे हो, ऐसे समझो कि आपका आप दूल्हे हो और आज आपका जो है तो मतलब कुछ एक स्पेशल ओकेजन है, क्योंकि जॉब लेना एक स्पेशल ओकेजन है। उसके बाद में जरूरी नहीं है कि वो कॉर्पोरेट जिस तरह से उनका ड्रेसिंग सेंस होता है बाद में वो चल जाता है, मगर टाई अगर वहां पे ड्रेस कोड आपको लगता है कि है, जैसे सेल्स पोजीशन के लिए या जो फ्रंट लाइनर्स होते हैं उनके लिए टाई लगाना जरूरी है, तो टाई लगा के जाइए, इट इज नथिंग रॉन्ग विद दैट।
और कई लोग, अच्छा मेरे को ये इसलिए भी लगता है क्योंकि कई लोग हमारे मुस्लिम्स होंगे, उनको लगता है कि टाई लगाना इज नॉट गुड, बट ऐसा नहीं है फॉर योर काइंड ऑफ सेक, क्योंकि मैं एज ए मुस्लिम और मैं एक मुस्लिम स्कॉलर घराने और एक मुस्लिम स्कॉलर इंस्टीट्यूट में भी काम करता हूँ, और मैंने काफ़ी रिसर्च की है क्योंकि मैं ये काम करता रहता हूँ, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन आते हैं टाई लगाना सही है या गलत है। टाई लगाने में कोई बुरी बात नहीं है, एक आध दो दिन के लिए आप लगा रहे हो टाई कोई काम के लिए, कोई गलत नहीं है, इट इज़ जस्ट अ पार्ट ऑफ योर ड्रेस, इससे कोई जो है तो क्रॉस वगैरह वाला मामला नहीं होता है, तो हम उसको उसको ध्यान नहीं देना है। यस नेक्स्ट प्लीज। जो उन्होंने दिया है नॉलेज ऊपर, क्वालिफिकेशन स्ट्रेंथ ये वो सारी चीजें वो सही है, और वो साइन करते हैं तो ये क्या होता है ना कि ये उनका एक सेल्फ अटेस्टेशन होता है। आजकल डॉक्यूमेंट्स को सेल्फ अटेस्टेड वे में माना जाता है, जैसे फोटोकॉपीज को भी सेल्फ अटेस्टेड मांगते हैं, जो कैंडिडेट है उसका साइन लिया जाता है कि वो कैंडिडेट बोल रहा है कि ये डॉक्यूमेंट सही है, इस तरह से। देयर इज अ क्वेश्चन फ्रॉम सोहेल इस्लाम, सर हाउ कैन आई इंप्रूव माय स्पीकिंग स्किल्स एंड कम्युनिकेशन स्किल्स। सॉरी सर, Sohail has asked a question, how can I improve my speaking and English and communication skills? Speaking in English? Yes, and communication skills. Communication skills. See, my dear friend, these both things are actually different. Okay? These both things are different. There are several people out there who are making some YouTube videos nowadays, Instagram post and all those things, and they are saying that अभी से नहीं हो रहा है, ये 4-5 साल से चल रहा है, हम देख रहे हैं ये, अब हम इस फील्ड में रहते रहते हमको 15 साल हो गए, बट ये 3-4 साल से ये काम शुरू हुआ है। उनका कहना ये है कि भाई जब तक आप इंग्लिश अच्छी नहीं बोलोगे तो आप गुड कम्युनिकेटर हो ही नहीं सकते। इट इज कम्प्लीटली रॉन्ग, बट इंग्लिश टू सम एक्सटेंट यू शुड नो। ओके, You should speak English to some extent, at least आपका job complete करने की हैसियत से। अब आपको communication जब भी आप अच्छा कर पाओगे, जब मैंने जैसे कहा आप listening करो पहले, ठीक है, फिर उसके बाद में आप जो word बोल रहे हो उसको समझो कि क्या सामने वाला आपकी बात को समझ पा रहा है या नहीं पा रहा है, ठीक है, इसके लिए time लगता है, but always remember you are okay, I am okay। अभी मेरा communication अगर अच्छा लग रहा है आप लोगों को, तो आई हैव गिवन वेरियस टाइम ऑन दिस वर्किंग ऑन इट, है ना, तो आपको उसके ऊपर वर्क करना पड़ेगा। आपको इंग्लिश इसके लिए, स्पीकिंग के लिए आपको सबसे बेस्ट चीज ये है कि आप न्यूज़पेपर्स पढ़ें और थोड़ा जोर से पढ़ें, कुछ बुक्स है इंग्लिश की वो पढ़ें थोड़ा जोर से पढ़ें, ताकि आप जितना जोर से पढ़ रहे हो आपके कानों तक भी जाना चाहिए। ओके, लिसन टू सम इंग्लिश थिंग्स, अभी तो बहुत सारी चीजें अवेलेबल है यूट्यूब पर और दूसरी जगह, ताकि उससे आपका इंग्लिश वोकैबुलरी इंक्रीज हो। ओके, और साथ ही साथ जो है तो कम्युनिकेशन को फ्लो करने की कोशिश करिए, सॉरी फॉरवर्ड करने की कोशिश कीजिए कि किस तरह से आप अच्छे से बात कर सकते हो, और अच्छे से बात करना यही होता है कि आपके अंदर में एम्पैथी होना चाहिए कि आप दूसरों के बारे में ज्यादा अच्छी तरीके से सोच रहे हो, अपने आप को वीक नहीं समझ रहे हो, साथ में आप दूसरों को अच्छी तरह से लिसन कर रहे हो। तो ये सब तरीके हैं, ये छोटी छोटी टिप है जो मैं इस छोटे से टाइम में आपको दे सकता हूँ, अदरवाइज ये कम्युनिकेशन जो है तो मैंने तो सिर्फ टू द पॉइंट ऑफ इंटरव्यू बताई है, कम्युनिकेशन एक बहुत बड़ा टॉपिक है, उसके लिए हम 2-2, 3-3 दिन के वर्कशॉप लेते हैं, वो अलग चीज है। या प्लीज नेक्स्ट प्लीज, होप आई हैव आंसर्ड द क्वेश्चंस टू सम एक्सटेंट। यस सर, आई एम दानिश अशरफ हैज रेज्ड द हैंड। दानिश, कैन यू प्लीज स्पीक आस्क द क्वेश्चन? या अस्सलाम वालेकुम। Sir, actually I have a question. So I have started my career in BPO. So after in? That as BPO. BPO. Okay, good. Okay. Yes. And after that, I just switch over to teaching profession. Right. Okay. So okay. Right now I'm a teacher. So. Okay. अभी क्या प्रॉब्लम क्या होता है कि जब भी, अब जैसे कि अभी तो कोविड के टाइम चल रहा है, तो कोविड के टाइम में अभी तो टीचिंग लाइन स्कूल तो बहुत मामला गड़बड़ है, तो अब
बीपीओ में जाने के लिए क्या वो कंबाइन रिज्यूम देना सही होगा या उसके लिए से अलग से रिज्यूम? देखिए सर, आप इसमें दो काम कर सकते हैं, या तो आप उतना एक्सपीरियंस निकाल दे। कितना एक्सपीरियंस था आपको टीचिंग का? मेरे टीचिंग में भी 3 साल है और बीपीओ में भी 4 साल है। अच्छा, गॉट इट, लंबा एक्सपीरियंस है। तो आप उसको छुपाइए मत, आप उसको छुपाइए बिल्कुल मत। बट बिफोर अप्लाइंग और बिफोर मेकिंग योर रिज्यूम, यू जस्ट हैव टू ब्रश अप, यू जस्ट हैव टू पॉलिश योर स्किल्स विच वेयर देयर इन यू फॉर अ कॉल सेंटर जॉब। ओके, आपका इन प्रोसेस आउट प्रोसेस का कोई काम होगा, वो सारी स्किल्स को आप पॉलिश कर लीजिए। ओके, अपना कम्युनिकेशन वापस पॉलिश करिए एंड देन गो फॉर इट। और अगर ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं कि वाई यू हैव स्विच द जॉब, गिव सम वैलिड रीजन, ड्यू टू द पर्सनल इशूज, ड्यू टू सम फैमिली इशूज, आई हैड स्विच द जॉब, नाउ आई एम कमिंग बैक, क्योंकि आपका वो हॉलोनेस नहीं दिखेगा। और आप ये भी बता सकते हो कि मैंने टीचिंग में रहते रहते आई हैव लर्न हाउ टू डू ट्रेनिंग, तो मैं अब बीपीओ में एज ए ट्रेनर भी काम कर सकता हूँ। गेट सम सर्टिफिकेशन फ्रॉम अ ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट, आप कोई ट्रेनिंग का कोर्स कर लीजिए थोड़े दिन में, और आजकल 8-8, 15-15 दिन के बहुत सारे छोटे मोटे कोर्स हो रहे हैं ऑनलाइन, वो भी कर लीजिए ट्रेनिंग का, एंड प्लेस इट टू देम, वो भी ऐड कर लीजिए कि मेरे को ये दोनों चीजों का चाहिए था, आई वॉन्टेड टू वर्क इन बीपीओ बट बिकॉज आई ऑलरेडी हैड अ 4 years एक्सपीरियंस, नाउ आई वॉन्ट टू वर्क एज ए ट्रेनर इन टू बीपीओ, एंड दिस टीचिंग पोजिशन इज गोइंग टू प्रोवाइड मी with utmost, you know, kind of excellent, you know, thinkability, कि मैं अब ज़्यादा लोगों के साथ connect हो सकूँगा, क्योंकि मुझे teaching के in and outs पता है, मुझे teaching के process पता है, तो ये आपके लिए benefit है। देखिए मैंने तो वो answers भी बता दी आपको जो question में शायद वो लोग पूछेंगे teaching और इसमें क्या हम ये करेंगे, तो आपका जो trainer के profile के लिए अगर आप BPO या KPO में जाते हो ना, तो वो ज़्यादा better होगा कि आपके पास में 4 साल का वो भी एक्सपीरियंस है और आपके पास 3 साल टीचिंग का एक्सपीरियंस है। आप एक छोटा सा जो है तो ट्रेनिंग का सर्टिफिकेट ले लीजिए, हाउ टू बिकम अ ट्रेनर का सर्टिफिकेट होता है, ट्रेन द ट्रेनर का, और उसके साथ में आप इसमें अप्लाई करिए, इंशाल्लाह यू विल गेट दिस जॉब। ट्राई करिए एक बार, दो बार, तीन बार, छोटी मोटी कंपनी भी मिलती है तो ज्वाइन करिए, आपको अच्छा प्रोफाइल मिलेगा, मतलब ट्रेनर का प्रोफाइल। पहले आप किस जॉब पे थे ये बीपीओ में? जी जी सर, सबसे पहले मैं वो टेक्निकल सपोर्ट एग्जीक्यूटिव था, GPRS हेल्प डेस्क था, तो उसमें था, उसके बाद जो है वो इंटरनेशनल बीपीओ में चले आया। फिर तो वॉइस प्रोसेस में थे आप? जी, वॉइस प्रोसेस में था। अरे वेरी गुड, तो आपको एक्सेंट वगैरह सारी चीजें पता है? जी सर। वेरी गुड, आप एक, मैं बोल रहा हूँ जैसे सर्टिफिकेशन करिए ट्रेनर का एक्सेंट वगैरह के लिए, ये सब थोड़ा अपना वो ग्रूम अप पॉलिश करिए, और ये दोनों को, टीचिंग को और इसको मिलाकर और ये सर्टिफिकेट लगा के आप अप्लाई करिए, इंशाल्लाह यू विल गेट अ गुड जॉब। ओके, एज ए ट्रेनर इन अ बीपीओ। सर प्रॉब्लम ये है कि सर मैं तो एज अ फंड क्या बोलते हैं प्रैक्टिसिंग मुस्लिम हूँ, तो मैं दाढ़ी और कुर्ते के साथ ही जाता हूँ। नो इशू सर, आप चाहे, पहले भी वैसे ही जाते थे आप? जी सर, मैंने काम किया है वैसे, बट वो प्रॉब्लम थोड़ा सा क्रिएट, इसमें ट्रेनर में थोड़ा प्रॉब्लम होता है सर। आई डोंट फील, आप कुर्ता जो है तो थोड़ा शॉर्ट वाला पहन लिए, उसके ऊपर सदरी पहनिए, पैंट पहन लीजिए आप। वेल ड्रेस अप में जाते थे सर। मैं दानिश भाई, मैं एक बात बोलूं आपको? जी जी दानिश भाई, मैं जरा सा बोल रहा था दानिश भाई। देखिए अभी हमारा एक मिसकंसेप्शन है, आउट ऑफ टॉपिक है राहिल भाई, आई एम सॉरी फॉर दिस, इसमें है क्योंकि क्या बाद में बात करेंगे इंशाल्लाह, इस पे हम इंशाल्लाह बाद में पर्सनली बात कर सकते हैं। एक शॉर्ट लाइन बोल सकता हूँ कि ये कोई कुर्ता पैजामा हमारा कोई फिक्स ड्रेस नहीं है एज पर इस्लामिक लॉ, ये हम पहनते हैं, ये एक सोसाइटी के हिसाब से है। जैसे कि क्रिश्चियंस जो है, कॉप्टिक क्रिश्चियंस जो इन सऊदी अरेबिया जो है वहां पे वो जुब्बा पहनते हैं, तो वो जुआ पहनते मुसलमान नहीं हो जाते। इसी तरह से जो जो मुस्लिम है वो साउथ आपके अमेरिका वगैरह में कोट पैंट पहनते हैं तो क्रिश्चियन नहीं हो जाते। ये हम बाद में डिस्कस कर लेंगे इंशाल्लाह। ट्रेनिंग के रिगार्डिंग बता रहे थे आप? जी जी, ट्रेनिंग के जैसे मेरा भी सर 9 ईयर एक्सपीरियंस है इन मेनी सेक्टर लाइक बीपीओ, और इसके अलावा मैंने एज
मेरा एग्जीक्यूटिव भी काम किया है, टीचिंग एक्सपीरियंस भी 2 इयर्स है, और उसके साथ मेरा सर्टिफिकेट भी है टीचिंग की। बट अभी प्रॉब्लम ये होती है सर, जैसे कि मैं ग्रेजुएट हूँ, एक्स्ट्रा मेरा कुछ है नहीं नॉलेज, लाइक एक्सेल किया मैंने, डिप्लोमा किया है कंप्यूटर में, लेकिन इतने साल का गैपिंग में ना प्रैक्टिस नहीं रहा। कस्टमर एग्जीक्यूटिव में क्या है, एक वेबसाइट मिल जाता है, हम लोग को उस पर काम करना होता है, तो जिसकी वजह से लाइक अभी टेली भी मैं हूँ, लेकिन सर्टिफिकेट भी है, लेकिन उसकी वैल्यू नहीं हो रही है क्योंकि मैं अभी प्रैक्टिस में नहीं हुआ। प्रैक्टिस करना पॉसिबल नहीं है क्योंकि मेरे पास अभी लैपटॉप अवेलेबल नहीं है, तो जिसकी वजह से बहुत सारा ऐसा जॉब है जो मैं ऑलरेडी मिस कर चुकी हूँ, और बहुत ज्यादा अप्लाई भी कर रही हूँ, लेकिन उसके अलावा मेरे पास कुछ 2 इयर्स का एक्सपीरियंस है, कुछ 1 ईयर का, कुछ 3-4 लॉन्ग इयर्स का है, तो उसको वैल्यू नहीं जा रहा है क्योंकि मैं उसको मतलब गैपिंग कर दे रही हूँ या फिर छोड़ दे रही हूँ, क्यों छोड़ रही है, ये भी क्वेश्चन अराइज हो रही है। सबसे पहले तो है ना, आप ये एक्चुअली थोड़ा सा ये टाइम में है ना, इतना टाइम नहीं है वो चीज बताने के लिए, क्योंकि आपका जो प्रोफाइल है वो थोड़ा सा स्कैटर्ड हुआ है। बट वुमेन्स के प्रोफाइल में आपकी शादी वगैरह भी हुई थी बीच में? हेलो, सॉरी टू आस्क इट, बट आपका मैरिज वगैरह भी हुआ वो बीच में? हेलो हेलो, हिना परवीन अपने आप को अनम्यूट कीजिए, हिना परवीन अपने आप को अनम्यूट कर दीजिए प्लीज। आपका शादी हुआ था वो बीच में? 6 मंथ हो गए जी। हाँ, तो दिस इज द बिगेस्ट थिंग विद अ गर्ल, गर्ल बता सकती है वुमेन्स के लिए हमारे इंडिया में और हर जगह पर ये चीज है, गर्ल्स जॉब छोड़कर दूसरी पकड़ सकती है। ओके, व्हाई? बिकॉज फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, मैरिज होते हैं, कुछ और चीजें होती है, कुछ जो है तो मतलब कुछ यू नो हेल्थ इश्यूज भी रहते हैं बिकॉज ऑफ यू नो ऑल दोस थिंग्स, तो वो फीमेल्स में होती है। आप उसका हवाला देकर जो है तो आप बायफॉरगेट करके अभी फिलहाल कोई ऑनलाइन जॉब देखने की कोशिश करो, ठीक है? कुछ 4-6 महीने, हाँ कुछ 4-6 महीने के लिए उसका एक्सपीरियंस लेकर फिर देन यू कैन मूव ऑन, और उसी पीरियड में आप कुछ अपना छोटा मोटा सर्टिफिकेशन भी कर लीजिए तो वो ज्यादा बेनिफिट दे देंगे आपको। सर्टिफिकेशन ग्रेजुएशन की अभी इतना वैल्यू नहीं दिया जा रहा, मैंने जितनी भी इंटरव्यू फेस कर रही हूँ अभी ज्यादातर कोर्सेस इम्पोर्टेंट रख रहा है अभी जो कंटिन्यू। अब देखिए ये मैटर करता है कि आपको किस फील्ड में और किस चीज में जाना है। अगर आपको ट्रेनर बनना है, एज ए ट्रेनर बनना है, तो आपको जो है तो फिर ट्रेनिंग का सर्टिफिकेट लेना जरूरी है, ठीक है? अगर आपको जो है तो मतलब कुछ टेक्निकल वर्क करना है, जैसे कि अभी नई नई चीजें आ रही है कोडिंग, ओके, AI है, उसके अलावा जो है तो मशीन लर्निंग है, ये है, तो वो उसका करना पड़ेगा। तो आप ये पहले एक डिसाइड कर लो आपको जाना कहाँ है, और उस फील्ड के सर्टिफिकेट भी लो, और साथ में जो भी ऑड जॉब्स मिलते हैं वो करते रहो, छोड़ो मत। ट्रेनर के लिए बस मुझे जैसे एक एडवाइस चाहिए, किस तरह मैं ट्रेनिंग कोर्स कर सकती हूँ, ये मुझे बस एक लास्ट आप लोग से गाइडलाइन चाहिए। ट्रेनिंग कोर्स के लिए देयर आर वेरियस इंस्टीट्यूशंस, और अभी ऑनलाइन करवा रहे हैं वो लोग, उसका आप जो है तो सर्च कर सकती है, कलकत्ता में भी बहुत सारे इंस्टीट्यूट है। आप एज ए ट्रेनर बन सकते हैं इफ यू हैव दैट गट्स, सो देयर आर वेरियस काइंड ऑफ थिंग्स। आप अगर AMP में हमारे इनको कहोगे तो ये लोग भी आपको बता देंगे कि वहाँ पे काफी सारे जो है तो फॉर्म्स होंगी जो एज ए ट्रेनर के लिए वो ट्रेनर तैयार करते हैं, कोर्सेस करवाते हैं और सर्टिफाई करके भी देते हैं, ठीक है? आई हैव ऑल्सो गॉट माई सर्टिफिकेट, तो वो हो जाता है, कोई बहुत बड़ी चीज नहीं। सो दिस इज द लास्ट क्वेश्चन वी विल टेक सर। या प्लीज प्लीज, शिरीन, ओके, आस्क द क्वेश्चन। Please unmute yourself, Shireen. Sultan, please ask your question. Hello. Shireen, yes. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalam. Sir, my question is, what is a covering letter? What is a covering letter? Okay. A covering letter is a letter which you send along with the resume. अब रेज्यूमे जैसे मैंने बताया पहले है ना, ऑफलाइन रेज्यूम मतलब बाय पोस्ट जाते थे रेज्यूम, तो इसीलिए मैंने एनवेलप साइज भी बताया, वो सब चीजें भी बताई, और
पहले ही नहीं, अभी भी जाते हैं गवर्नमेंट जॉब्स के लिए, सेमी गवर्नमेंट जॉब्स के लिए, या कुछ कंपनीज होती हैं जो अभी भी पुराने हिसाब से चीजें मंगवाती है, उनको पूरा एक प्रॉपर वे में चाहिए तो वो अभी भी मंगवाते हैं। कवरिंग लेटर तब भी जाते थे, तब वो एनवलप के साथ ही जाते थे, अब कवरिंग लेटर एज ए ईमेल जाता है। मतलब आप अपना रेज्यूम जो है तो अटैच करोगे ईमेल में, और जहाँ पे आपको बॉडी में लिखना है आप लिखोगे रिस्पेक्टेड सर, पहले लिखोगे टू द एचआर मैनेजर सो एंड सो कंपनी सो एंड सो प्लेस कैलकाटा वगैरह, ये उसके बाद में रिस्पेक्टेड सर ऑब्लिक मैडम, या अगर उनका नाम पता है तो आप रिस्पेक्टेड मिस्टर डॉक्टर सो एंड सो मिस सो एंड सो, उसके बाद में आप जो है तो नीचे आओगे उसमें लिखोगे कि वाइल्ड सर्चिंग, जैसे मैं एक बता रहा हूँ दो तीन लाइन बोल रहा हूँ आपको एक कवरिंग लेटर की जो मेरे मुंह में आ रही है अभी, ओके। While searching for the job in Calcutta region area for the position of sales executive or marketing executive, I come across this position at your esteemed organization through so and so references. अब वो references आप डाल सकते हो naukri.com, monster.com या कोई paper का date वगैरह के साथ, हो गया। उसके बाद में आपको next चालू करना है, I want to apply for this job with utmost confidence as I have so and so strength which can benefit the organization and I want to become a active part in the organization, ye wo aise karke aap daloge niche mein, fir likhoge I am a postgraduate or graduate into this, I have this much years of experience or I am a fresher having internship, I have achieved so and so thing, bas itni sari cheeze dal ke, and for your review I have also appended my resume with this email, aap ye karke regards क्या नाम है शिरीन वॉट एवर योर फुल नेम सो एंड सो नीचे डाल के आपका मोबाइल नंबर ईमेल एड्रेस डाल के आप सेंड कर दीजिए, हो गया आपका काम, ये बन गया आपका कवरिंग लेटर। तो ये इस तरह से बनाया जाता है कवरिंग लेटर। थैंक यू सर। मंजर सर आंसर्ड ऑल द क्वेश्चंस। यस सर, एंड वी विल शेयर द वीडियो लिंक टू मंजर सर, मंजर सर विल शेयर द लिंक टू द पार्टिसिपेंट्स। सर शुड वी एंड द सेशन? यस, एक इन्फॉर्मेशन मैं सबको बोलना चाहता हूँ, आई होप आई एम ऑडिबल टू एवरीबॉडी, सबको मेरी आवाज आ रही है ना? यस, मैंने चैट बॉक्स में एक फीडबैक फॉर्म को बार बार दिया है, अभी अभी भी दिया है मैंने, ये चैट बॉक्स फॉर्म जो चैट बॉक्स में फीडबैक फॉर्म है उसको आप कॉपी कर लीजिए और उसके बाद आप उस फीडबैक फॉर्म को फिलअप कर दीजिए पहली बात। उससे पहले आपको एक चैट व्हाट्सएप का एक ग्रुप इन्वाइट दिया है जहाँ पे हम गवर्नमेंट एंड नॉन गवर्नमेंट जॉब्स ऑल ओवर इंडिया जहाँ जहाँ होता है हम वहाँ पे शेयर करते हैं, तो आप प्लीज ज्वाइन कर लीजिए क्योंकि इंडिविजुअली किसी को भेजना इम्पॉसिबल है। हमारे पास इस तरह से कई ग्रुप्स हैं हमारे चैट बॉक्स व्हाट्सएप के जहाँ पे हम जॉब्स के बारे में शेयर करते हैं इन्फॉर्मेशन, तो आप प्लीज ज्वाइन कर लीजिए और इंशाल्लाह आगे भी हम आपको वहीं शेयर करेंगे। आप जो जो इस चैट बॉक्स में जो लिखा है व्हाट्सएप ग्रुप का उसमें ज्वाइन करेंगे, हम उस ग्रुप में ही ये सारा वीडियोज वगैरह जो है हम वहीं शेयर करेंगे, पर्सनली शेयर करना पॉसिबल नहीं होगा। तो आप प्लीज एक बार देख लीजिए चैट बॉक्स में एक ग्रुप इनवाइट दिया है, वो आप ज्वाइन कर लीजिए। मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ राहिल भाई का जो अपने कीमती वक्त से निकाल के हमारे लिए निकाला है। बता दूं राहिल भाई बहुत ही एक्टिव है इस मामले में और हम लोगों का मकसद जो है एएमपी का शुरू में बता दिया गया है, हम इसी हालात से इसी जमीनी हालात से ऊपर उठे हैं और हम चाहते हैं इस वक्त गिव बैक टाइम, हम चाहते हैं हम अपने सोसाइटी को अपने भाई बहन को एक लाइन दिखा दें। इसलिए एएमपी का असल मुद्दा है, आप सबको पता होना चाहिए, जॉब एजुकेशन एंड जॉब असिस्टेंस, क्योंकि आप खाना किसी को एक दिन दो दिन एक महीना खिला सकते हो, जिंदगी भर नहीं खिला सकते, लेकिन जब किसी को जॉब मिल जाता है पढ़ाई करने के बाद दैट टेकर बिकम्स अ गिवर ऑफ द सोसाइटी, यही हमारा मकसद है। तो हम सबसे गुजारिश करेंगे प्लीज अपना इंटरव्यू दें और हमसे आप ज्वाइन हो जाएं ग्रुप में और जितने भी जॉब्स वगैरह होंगे एएमपी के अंडर में हम आपको इन्फॉर्मेशन देंगे इस ग्रुप में इंशाल्लाह। थैंक यू, थैंक यू लॉर्ड। ये एक मिनट सर, ये मेरी फीस मैं इनको बता दूं बच्चों को कि मैं कुछ फीस इनसे चार्ज करूंगा और वो फीस ये है कि जब भी आप इंटरव्यू दे अच्छे से दे confidently they and I want you to get the job. After getting the job, after spending a couple of months, please try to give guidance, please try to nurture your fellow person. ऐसा कोई व्यक्ति हो जिसके पास जॉब ना हो उसको जॉब लगाने की कोशिश करिए, ये भी हमारा AMP का एक काम है, and we want all of you कि आप जैसे जॉब करोगे आप आगे बढ़ते हो,
आप चीजों के बारे में समझते हो तो एएमपी के साथ जुड़कर आप भी लोगों को इसी तरह से जिस तरह से हम ट्रेनिंग्स दे रहे हैं बता रहे हैं उनको आप लोग भी असिस्ट करो, तो हमारे लिए यही मतलब गिव बैक है। हमारा यही है कि हमको जो सोसाइटी ने हमारे टाइम तो ऐसी चीजें थी नहीं, अल्लाह का शुक्र था, लेकिन अल्लाह ताला ने रास्ते बताए, हम अपने अपने तरीके से आगे बढ़ते गए। अब यहाँ पे इस तरह की तंजीमें हैं जो चीजें बता रही है, हम लोगों को चाहिए कि हम ज्यादा से ज्यादा लोगों तक ये बातें पहुंचाएं। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू राहिल सर, थैंक यू मंजर सर, एंड थैंक यू ऑल द पार्टिसिपेंट्स हु आर देयर। इंशाल्लाह वी विल कंटिन्यू टू हैव मोर सेशन इन द फ्यूचर। थैंक यू एवरीवन, वी आर एंडिंग। वी विश यू ऑल द बेस्ट। थैंक यू, थैंक यू। प्लीज शेयर योर फीडबैक।